السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. سورة البقرة، سورة البقرة کی فضیلت، سورة البقرة کا مقام، سورة البقرة کا مرتبہ، اس حوالے سے ہم نے اپنے پچھلے درس میں بہت تفصیل سے گفتگو کی اور یہ بتایا کہ یہ سورت کوئی عام سورت نہیں ہے بلکہ اس کا اپنا ایک بڑا مقام ہے، اس کی اہم خصوصیات ہیں، یہ فضیلتیں بے شمار ہیں اور کچھ فضیلتیں ہم نے آپ لوگوں کے سامنے اس میں سے رکھی تھیں، اور آج کے درس میں ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اپنی گفتگو کو آگے بڑھا رہے ہیں. سورت البقرہ کی فضیلت کے حوالے سے جہاں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سورت البقرہ کی کیا فضیلتیں ہیں، وہیں یہ بھی مناسب ہے کہ ہم دیکھ لیں کہ سورت البقرہ کی فضیلت میں بہت ساری روایتیں احادیث کی کتب میں مروی تو ہیں لیکن وہ روایتیں سند کے اعتبار سے صحیح نہیں ہیں. اور ہمارا یہ منہج اور طریقہ ہے کہ ہم چاہے فضائل کی بات ہو، چاہے اعمال اور فقہ کی بات ہو، چاہے عقائد کی بات ہو، ہمارا استناد، ہمارا بھروسہ، ہمارا ڈیپینڈنس اور دین کے معاملے میں ہمارا مرکز ہمیشہ صحیح حدیثیں ہی ہونی چاہیے. یہی ہمارا منہج اور طریقہ ہے کہ ہم چاہے عقیدے کی بات ہم کو لینی ہو، چاہے احکام کی بات ہم کو لینی ہو، چاہے فضائل کی بات ہم کو لینی ہو، ہمارا انحصار ہمیشہ صحیح حدیثوں پر ہونا چاہیے، اور حتی الامکان ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ضعیف حدیثوں سے خود کو بچا کر کے دور رکھیں، نہ ان کو بیان کریں، نہ ان کو ان پر عقیدہ رکھیں، نہ ان پر یقین رکھیں، اور کہیں اگر ضعیف حدیثیں بیان کی جا رہی ہیں تو ہماری یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر ہمارے علم میں ہیں تو ہم وضاحت کر دیں کہ یہ روایتیں ضعیف ہیں. تو سورۃ البقرہ کی فضائل میں بہت ساری حدیثیں حدیث کی کتابوں میں، تفسیر کی کتابوں میں ایسی موجود ہیں جو ضعیف ہیں. ان میں سے بعض ایک مشہور جو روایتیں ہیں وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے، کچھ ایک روایتیں آپ لوگوں کے سامنے یہاں پر رکھ دی ہیں تاکہ کہیں آپ لوگوں کے سامنے یہ روایت بیان کی جائے تو آپ کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ اس طرح کی روایتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں. ان میں سے ایک مشہور روایت یہ بھی ہے، سورۃ البقرہ کے حوالے سے ایک روایت، یہ ضعیف الترغیب میں شیخ الالبانی رحمہ اللہ نے اس کو ضعیف کہا ہے، یہ ابن حبان کی روایت ہے، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، ان لکل شیء سناما و ان سنام القرآن سورۃ البقرہ. اتنا حصہ جو ہے وہ روایت کا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اتنا حصہ روایت کا اللہ کے نبی سے ثابت ہے. ہم نے پچھلے درس میں بھی دیکھا تھا کہ ہر چیز کا ایک کوہان ہوتا ہے اور سورۃ البقرہ یہ قرآن مجید کا کوہان ہے، اتنا حصہ ثابت ہے. البتہ اس سے آگے کا حصہ، من قرأها فی بیتہ لیلا لم یدخل الشیطان بیتہ ثلاث لیال، کہ جو سورۃ البقرہ کو اپنے گھر میں رات میں پڑھ لے گا شیطان تین دنوں تک، تین راتوں تک اس کے گھر میں داخل نہیں ہوگا. ومن قرأها نهارا لم يدخل الشيطان في بيته ثلاثة ايام، اور جو دن میں سورۃ البقرہ پڑھے گا تین دن تک اس کے گھر میں شیطان داخل نہیں ہوگا. یہ روایت بھی سورۃ البقرہ کی فضیلت میں بیان کی جاتی ہے لیکن سورۃ البقرہ کی فضیلت میں اتنا حصہ نہیں ثابت ہے، یہ جو اتنا حصہ ہے یہ ثابت نہیں ہے. البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتوں کی فضیلت میں یہ بات بتائی ہے کہ شیطان اس گھر میں داخل نہیں ہوتا، وہ روایت ثابت ہے. البتہ یہ کہ سورۃ البقرہ پڑھنے سے تین دن تک شیطان داخل نہیں ہوتا، یہ روایت ان لفظوں کے ساتھ اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے. آخری دو آیتوں کی فضیلت میں جو روایت ہے
वो हमने पिछले दर्स में देख ली थी। इसी तरह से एक बहुत मशहूर रिवायत है सूरतुल बकरा की फजीलत में बयान की जाती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को इसलिए एक कौम का अमीर बना दिया, एक फौज का अमीर बना दिया, क्योंकि उसको सूरतुल बकरा याद थी। सूरतुल बकरा की फजीलत में ये रिवायत भी बयान की जाती है कि अल्लाह के रसूल ने कुछ एक लश्कर लोगों को भेजा कहीं पर क़िताल के लिए, लड़ाई के लिए, और उनसे कुरान पढ़वाया। तो हर किसी से पूछा तुमको कितना कुरान याद है, तुमको कितना कुरान याद है। एक नौजवान, नौ उम्र का नौजवान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब उसका नंबर आया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा कि तुमको क्या क्या सूरतें याद हैं। तो उसने कहा मुझे फला फला सूरतें याद हैं और सूरतुल बकरा याद है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा क्या वाकईतन तुमको सूरतुल बकरा याद है, तो उसने कहा हाँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ तुम इन सब के अमीर हो। ये रिवायत भी बयान की जाती है कि और फिर इसमें फिर और भी तफसील है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की मिसाल बयान करके फरमाया कि कुरान सीखो और पढ़ो और उस पर अमल करो और उसको मुश्क की थैली से तशबीह दी। लंबी रिवायत है, ये रिवायत भी सनदन ज़ईफ़ है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं साबित है। इब्ने माजा की रिवायत है, शेख अल अल्बानी रहमतुल्लाह ने इसको ज़ईफ़ कहा है। इसी तरह एक और रिवायत सूरतुल बकरा की फजीलत में बहुत बयान की जाती है और उसमें यह है कि सूरतुल बकरा की फजीलत में इतने अल्फाज इसमें भी साबित है कि हर शय का एक कुहान होता है और सूरतुल बकरा ये कुरान का कुहान है। इतनी अल्फाज तो दूसरे हदीस को साबित हैं लेकिन उसके आगे के अल्फाज की उसमें एक आयत ऐसी है जो कुरान मजीद की सरदार है, कुरान की आयतों की सरदार है और वह आयतुल कुर्सी है। ये अल्फाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं साबित है, गर्चे ये कि आयत में सबसे अजीम तरीन आयत सूरतुल बकरा की आयतुल कुर्सी ही है, लेकिन ये अल्फाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। शेख अल्बानी ने ज़ईफ़ा में हदीस नंबर 1348 में इसको ज़ईफ़ पाया। तो ये कुछ रिवायतें हैं सूरतुल बकरा के हवाले से जो साबित नहीं है और ये भी हमारी नज़र में होनी चाहिए। इसके अलावा भी बहुत सारी रिवायतें, असल में एक ज़माने में ऐसा होता था ना कि बहुत सारे ऐसे झूठे लोग होते थे जो दीनदार होते थे और वो दीन फैलाने के लिए झूठ बोलते थे, यानी वो सोचते थे कि झूठ बोल करके अगर लोगों को सूरतुल बकरा पढ़ने पर, कुरान पढ़ने पर, नमाज पढ़ने पर अगर आमादा कर दिया जाए तो उसमें कोई हर्ज नहीं, तो वो अल्लाह के नबी की तरफ झूठ बातें मनसूख कर देते थे। ऐसे ही लोग हैं जो फजाइल में ज़ईफ़ हदीसें गढ़ते हैं, इसलिए इन लोगों से भी होशियार रहने की ज़रूरत है। अब किसी भी सूरत को पढ़ने से पहले हमारे लिए ज़रूरी है कि हम उस सूरत का ज़माने नुज़ूल भी एक मरतबा समझ लें, क्योंकि कुरान मजीद जो है वो कोई ऐसी किताब नहीं है जो एक साथ एक वक्त में एक जगह पर नाजिल कर दी गई हो। यानी कुरान मजीद की जो खसूसियात है जो दूसरी किताबों से उसको मुमताज़ करती है, उसको नुमाया करती है, उसका जो एक यूनिकनेस है कुरान मजीद का, उसमें से ये भी है कि दूसरी किताबें जो हैं वो एक वक्त किसी नबी पर नाजिल कर दी गई, जैसे तौरात बैक वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दे दी गई। तो कुरान मजीद ऐसा नहीं हुआ कि एक वक्त में सारा कुरान अल्लाह के नबी सल्लम को दे दिया गया, बल्कि कुरान नजमन नजमन हिस्सा हिस्सा करके नाजिल हुआ है, मुख्तलिफ मौक़ों पर मुख्तलिफ आयतें नाजिल हुई। ऐसा भी नहीं हुआ है कि एक साथ एक सूरत नाजिल हो गई, बल्कि सूरतें भी मुख्तलिफ मौक़े पर नाजिल होती रही हैं। कुछ जैसे तो कुछ ऐसा होता है कि सूरत का कुछ हिस्सा जो है वो मदीना के इब्तदाई दौर में नाजिल हो रहा है और कुछ हिस्सा जो है वो इख्तितामी दौर में नाजिल हो रहा है, ऐसा भी होता है। तो क्योंकि वो कुरान मजीद पूरा एक साथ नहीं नाजिल हुआ, तो और फिर कुरान मजीद जिस तरह से गुफ्तगू करता है तो उसके पस मंजर में सीरत में होने वाले वाकयात होते हैं, इसलिए आयतों को समझने के लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये आयतें इनका ज़माने नुज़ूल क्या है। ये मैं शुरू में इसलिए आपको बता दे रहा हूँ ताकि बाद में जब भी हम किसी सूरत का आगाज़ करें तो आपके जहन में ये अहमियत रहनी चाहिए कि हम ज़माने नुज़ूल क्यों बयान करते हैं, किसी सूरत का ज़माने नुज़ूल बयान करने का मकसद क्या होता है। क्योंकि कुरान मजीद जो है वो ऐसा नहीं था कि एक साथ सारी किताब नाजिल कर दी गई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाना शुरू कर दिया, अलग अलग हालात में नाजिल हुआ। अब जाहिर सी बात है मक्का के हालात अलग थे, मदीना के हालात अलग थे, तो उन हालात के पस मंज़र में अल्लाह ताला आयतें नाजिल करता था। अगर उन हालात का आपको इल्म नहीं हो तो उन आयतों का सही मफहूम आपके समझ में नहीं आएगा, इसलिए उन हालात को समझना बहुत जरूरी है जिन हालात में कुरान मजीद नाज़िल हुआ। और फिर ये कि वो मक्का और मदीना के हालात, फिर मदीना में भी और मक्का में भी अलग अलग पीरियड के अलग अलग हालात थे। मक्का का इब्तदाई दौर जरा सा मुख्तलिफ था, फिर बीच वाला दौर ज़रा मुख्तलिफ था, मक्का का जो आखिरी वक्त अल्लाह के नबी सल्लम का दौर था वो और मुख्तलिफ था, फिर मदीना में भी हालात तब्दील होते रहे, ऊंच नीच आती रही। मदीना में भी जो है वो बाज़ मुश्किल तरीन हालात थे, फिर खुशहाली के हालात आए, फिर फतह हो गई और फतह के बाद के हालात बहुत मुख्तलिफ थे।
तो आयतों को अगर आप उस मंजर में नहीं समझेंगे, वो जो एक सूरत हाल है, जिन सूरत हाल को नजर में रख करके, यानी कुरान क्या है, कुरान जो है वो एक तरह से अल्लाह ताला की खिताबात है ना, अल्लाह ताला खिताब करता था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से, और हर खिताब का एक कॉन्टेक्स्ट होता है, एक पस मंजर होता है। खतीब जो है बाज मरतबा वो ऐसी बातें कर रहा होता है जो उसके अल्फाज में वो चीज नहीं होती है, लेकिन आप उसके कॉन्टेक्स्ट को मिला करके जब उन अल्फाज पर गौर करते हैं तो आपको बात समझ में आती है। हर चीज जो है वो वर्ड्स में नहीं होती है, अल्फाज में नहीं होती है, बल्कि अल्फाज के साथ साथ वो पस मंजर भी बहुत अहम होता है जिनमें वो अल्फाज बयान किए जा रहे होते हैं। तो अगर वो पस मंजर आप नहीं समझेंगे तो शायद उन अल्फाज के मानी आपके समझ में नहीं आए। जैसे सूरतुन नसर मान लीजिए, आप सूरतुन नसर की तफसीर देख रहे हैं, और अगर आपको ये नहीं पता कि ये जो है वो किस वक्त नाजिल हुई है, तो आप नहीं समझ पाएंगे। जा नसरुल्लाहि वल फतह वा रायतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह बिहमदि रब्बिक वास्तगफिर इन्नहू काना तव्वाबा, तो आपके समझ में नहीं आएगा। मान लीजिए कोई आदमी जो है उसको मदनी की बजाय मक्की सूरत पढ़ समझ रहा है, तो उसको नहीं समझ में आएगा कि ये नसर की क्या बात हो रही है, ये फतह की क्या बात हो रही है, और ये कौन सी फौजें हैं जो इस्लाम के अंदर, फौज दर फौज कौन लोग दाखिल होंगे, और क्यों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है तस्बीह का हुक्म दिया जा रहा है और इस्तिग़फ़ार का हुक्म दिया जा रहा है। वो एक खास पस मंजर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो सूरत नाजिल हुई है। तो अगर आप वो नहीं समझेंगे तो आपको उसका माना समझ में नहीं आएगा। इसलिए सूरतों के आगाज से पहले उन सूरतों का जमाने नुजूल जानना भी जरूरी, कि सूरत नाजिल किस जमाने में हुई, उस वक्त के क्या हालात थे, क्या सियासी पस मंजर था, क्या मुआशरती पस मंजर था, क्या इतिहादी पस मंजर था, किस तरह के लोग मुखातब थे उसके अंदर, है ना। मुखातबीन भी तब्दील होते हैं जमाने के एतबार से। भाई मक्का में आपको मुनाफिकीन का से खिताब नहीं मिलेगा मक्की सूरतों में, क्यों? क्योंकि मक्का में कोई मुनाफिक ही नहीं था और मुनाफिकीन की कोई जरूरत भी नहीं थी मक्का के अंदर। यानी मक्का में मुनाफिक कोई क्यों होगा, वहां पर तो इस्लाम कबूल करने पर कोड़े लगाए जाते थे, वहां पर इस्लाम कबूल करने पर गलियों में घसीटा जाता था, वहां इस्लाम कबूल करने पर कोयले पर लेटा दिया जाता था। तो वहां तो इस्लाम जिनके दिल में था वो भी अपना इजहार करते हुए डरते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि ये सजाएं हमको भी उठानी पड़ी, तो वहां कोई झूठा इजहार क्यों करेगा, वहां तो सच्चा इजहार करने में भी परेशानी थी। समझ रहे हैं ना कि मक्का में कोई झूठ मुनाफिक किसको कहते हैं, तो गलत इजहार करे, उसके दिल में ईमान ना हो लेकिन जबान से ईमान का इकरार करे, तो मक्का में कोई क्यों झूठा इकरार करेगा। मक्का में तो इकरार करने पर सजाएं दी जाती थी, तो वहां तो जो वाकईतन दिल में जिसके ईमान था वो भी डरता था अपने इस्लाम के इजहार से। लेकिन जब मदीना आ गए तो मदीना में फिर मुसलमानों की रियासत बन गई, मुसलमानों का एक समाज बन गया, एक जो है एक स्टेट वजूद में आ गया, फिर जंगें हो रही हैं, माल गनीमत आ रहा है, खैरात तकसीम हो रही है। तो वहां फिर बहुत सारे लोग ऐसे थे जो दिल के अंदर उनके ईमान नहीं था, लेकिन वो दुनियावी फवायद हासिल करने के लिए और मुसलमानों में खुद को शामिल रखने के लिए झूठा इजहार करते थे। तो आपको मक्की सूरतों में मुनाफिकीन का जिक्र नहीं मिलेगा, मदनी सूरतों में मुनाफिकीन का जिक्र मिलेगा। तो ये सब हमको कब समझ में आएगा, जब हम आयात के पस मंजर को समझें। इसलिए जमाने नुजूल का जानना भी बहुत जरूरी है कि जो सूरतें हैं आयतें हैं वो किस तरह के हालात थे जिनमें वो नाजिल हुई, और फिर वो हालात जब आप समझेंगे वो हालात, तो आप उन आयतों को भी अच्छे से समझ सकेंगे। और फिर ये कि एक बंदा जब कुरान की आयतें पढ़ता है ना, उसके अपने, ये एक बहुत अच्छी बात बहुत सारे मुफस्सिरीन ने लिखी है कि कुरान मजीद कोई लाइब्रेरी में बैठ करके समझने वाली किताब नहीं है, कि आप लाइब्रेरी में बैठ करके कुरान समझ लें। कुरान का मानी उनको ज्यादा समझ में आते हैं बेहतर तरीके से जो जमीन की सतह पर मौजूद रह करके दावत का काम कर रहे होते हैं। तो वो जब दावत का काम कर रहे होते हैं और उनको मुश्किलात पेश आती हैं, फिर वो उनको समझ में आता है कि अच्छा इस आयत का ये मतलब है। लाइब्रेरी में बैठ करके आप किताबें को खंगाल दें, शायद वो एहसास आपको ना हो पाए आयत की उस गहराई तक कि आप ना पहुंच पाए जिन आयतों की गहराई तक एक दाई जमीन पर काम करने वाला पहुंचता है। उसको कभी कभी लगता है, जो हजरत उमर ने कहा ना कि वो जब हजरत अबू बकर ने जो है कुरान की आयत पढ़ी, कौन सी आयत, जो नाजिल हुई थी गजवे उहद के मौके पर, जब अल्लाह के नबी की वफात हो गई और एक फितना और शोरिश जैसी बर्पा हो गई और सहाबे कराम बिल्कुल जो है वो निढाल हो गए और किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। उस वक्त हजरत अबू बकर खड़े हो गए और उन्होंने जब वो आयत पढ़ी जो गज़वे उहद में नाजिल हुई थी, अल्लाह के नबी की वफात हो गई है, और उन्होंने पढ़ा, उन्होंने कहा मन काना याबुदु मिनकुम मुहम्मदन फइन्ना मुहम्मदन कद मात, कि तुम में से जो मोहम्मद की इबादत करता था वो जान ले कि मोहम्मद की वफात हो चुकी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लम की को मौत वाकई हो गई। वो मन काना याबुदुल्लाह फइन्ना हय्युल्ला यमूत, और जो अल्लाह की इबादत करता था वो जान ले अल्लाह हमेशा जिंदा है, उसको मौत कभी नहीं आएगी। और फिर उसके बाद वो आयत पढ़ी कुरान मजीद की कि वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिही रुसुल अफ इन माता अव क़ुतिला इन्क़लबतुम अला आक़ाबिकुम,
अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर कि मोहम्मद तो अल्लाह के रसूल थे, बताओ अगर क्या उनको मौत आ जाए या उनको कत्ल कर दिया जाए तो तुम अपनी एड़ियों के बल इस्लाम से फिर जाओगे। फमय्यन कलीब अलाकी फलैया जुर अल्लाह शैया, और जो अपनी एड़ियों के बल फिर जाएगा वो अल्लाह का तो कोई नुकसान नहीं कर सकता, अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो अब ये वो हजरत उमर कह रहे हैं कि हजरत अबू बकर जब ये पढ़ रहे थे, हालांकि ये आयतें हम भी पढ़ते हुए आए थे, पर जब हजरत अबू बकर पढ़ रहे थे तो ऐसा लग रहा था कि आयतें अभी नाजिल हुई, हालांकि वो गज़वे उहद के मौके पर नाजिल हुई थी। तो अब आप बताइए, जिसको गज़वे उहद और उस वक्त के हालात और उस वक्त जो मुसलमानों पर बीती थी अगर उसका इल्म ना हो तो उस आयत को सही तरीके से वो नहीं समझ पाएगा, और फिर जब वो खुद उन हालात से गुजरेगा, कभी ऐसा मौका आएगा कि वो खुद उन हालात से गुजरेगा तो उसको लगेगा ये कुरान मेरे साथ कलाम कर रहा है, ये कुरान मेरे बारे में कोई बात कर रहा है, ये कुरान मेरे बारे में गुफ्तगू कर रहा है। इसलिए ना कुरान मजीद को दो लेवल पर समझने की जरूरत है। एक लेवल तो ये है कि वो एक खास पस मंजर में खास लोगों के लिए नाजिल हुआ था, उसको समझने के लिए आपको ज़माने नुज़ूल समझना पड़ेगा कि वो क्या ज़माने नुज़ूल था, क्या हालात थे, किस तरह का पस मंजर था, वो खास लोगों पर नाजिल हुआ। फिर आपको जब आप दावत के मैदान में काम कर रहे होते हैं तो आपको ऐसा लगता है, या कोई आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात होती हैं और या कोई खुशी का मौका होता है या कोई कैफियत होती है और उसमें आप कुरान पढ़ रहे होते हैं तो कभी कभी आपको लगता है अच्छा ये तो मेरे बारे में ही बात हो रही है, आपको ऐसा लगेगा, कुरान आपको रोक करके आपको लगेगा कि अच्छा ये कुरान मेरे बारे में बता रहे हैं। यानी आप देखिए बहुत सारे मौके पर ये जब सियासी हालात जो है वो बहुत हमारे मुल्क के ख़राब हो गए तो और बहुत दबाव मुसलमानों पे बनने लगा और वो कि एक मुसलमान एक अकलियत होने की हैसियत से बहुत परेशान होने लगे, तो आप कुरान में जो मक्की आयतें और उसमें एक मुसलमानों की अकलियत के हवाले से बार बार अल्लाह ताला कभी तसल्ली देने की बात कर रहा है, कभी वादा किया जा रहा है कि अल्लाह ताला तुमको नुसरत देगा, कभी कहा जा रहा है अपने ईमान मजबूत करो तो अल्लाह की मदद आएगी। तो उन हालात में जब बहुत एक कोई मुसलमान माइनॉरिटी जो है वो बहुत परेशान हो और वो मक्की सूरतें खोल करके देखे कि वो भी एक माइनॉरिटी थे मुसलमान मक्का के अंदर और वो भी अलग तरह के जुल्म और ज्यादतियों के शिकार थे, वहां जब आप कुरान उठा करके देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि शायद ये कुरान हमसे कलाम कर रहा है, ये हमारी बात कर रहा है। हाँ, या कभी आदमी कोई कदम उठाना चाहता है और माशरा जो है वो उसके रास्ते में हायल होता है और वो माशरे के डर से कदम नहीं उठा पाता, फिर आप जब वो सूरत अज़ाब पढ़ता है और उसमें फिर वो पढ़ता है कि अल्लाह के नबी से कहा जा रहा है तख्शन्नास वल्लाहु अहक्कुन तख्शा, अल्लाह की तुम लोगों से डर रहे हो, अल्लाह ज्यादा हक रखता है कि उससे डरा जाए, तो वो यदाई को बहुत जो है वो ताकत मिलती है। और ये जो फीलिंग्स है ना कैफियत कुरान मजीद पढ़ने की, वो कैफियत जो है वो दाई उस वक्त महसूस कर सकता है जब वो खुद अमल के मैदान में एक्टिव हो। अगर वो खुद अमल के मैदान में एक्टिव नहीं है तो लाइब्रेरी में बैठ करके वो नहीं समझ पाएगा कि ये अल्लाह ताला ऐसा क्यों कह रहा है तख्शन्नास वल्लाहु अहक्कुन तख्शा, कि आप लोगों से डर रहे हैं। यानी जब हजरत ज़ैनब से शादी का मौका था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत खौफ था कि मुनाफिकीन क्या हाल करेंगे जब उनको ये पता चलेगा कि मैंने अपने मुंह बोले बेटे की मुतल्लका से शादी कर ली है, जिसको जो कभी मेरा मुंह बोला बेटा रहा। तो वो खौफ समाज का वो कितना शदीद होता है जब वो आदमी किसी मरहले में उस जो है उस कैफियत से गुजरता है और फिर वो आयत उसके सामने आती है तो उसको लगता है जैसे कि कुरान मेरे बारे में बात कर रहा है, ये मुझसे खिताब किया जा रहा है कि तुम लोगों से डर रहे हो, हालांकि डरना अल्लाह ताला से चाहिए। तो इसलिए ज़माने नुज़ूल का समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ज़माने नुज़ूल को नहीं समझेंगे तो आप आयत का सही मफहूम नहीं समझ पाएंगे, उसकी गहराई तक नहीं जा पाएंगे। और ये बहुत अहम है कि हर ज़माने में कुरान मजीद एक अलग पैराया आपको मिलेगा। मक्का के इब्तदाई जमाने की सूरतों में एक अलग गुफ्तगु का अंदाज है, समझाने का एक अलग अंदाज है। फिर जब हुज्जतें कायम हो गई हैं, कुरान का बहुत बड़ा हिस्सा नाजिल हो चुका है और मशरिकीन मक्का 13 साल तक अल्लाह के नबी सल्लम दावत का काम कर रहे हैं, इसके बावजूद वो अपनी सरकशी पर डटे हुए हैं और मुसलमानों पर जुल्म जबर और ज्यादती शुरू कर दी है, फिर जाहिर सी बात है कि वो जो इब्तिदान मक्का के दौर में कुरान मजीद में इफहाम में जो नरमी थी, समझाने में जो नरमी थी, वो नहीं, फिर वो हुज्जत कायम हो चुकी तो फिर लहजे में सख्ती आती है। फिर कुरान मजीद में आपको देखते हैं आपकी बहुत सख्त तरीन वईद की जबान में अल्लाह ताला कलाम करता है। फिर मदीना में भी ये सूरत हाल है कि वो अलग अलग मरहलों पर अलग अलग लहजा है आपका कुरान मजीद का, तो वो लहजा समझने के लिए उस पस मंजर को, उस कॉन्टेक्स्ट को, वो जो सरकम टेंसेस थे उनको समझना बहुत जरूरी है।
तो ये मैंने इसलिए बता दिया शुरू में कि अभी हम एक सूरत शुरू कर रहे हैं, तो हर सूरत के शुरू में हम जरा सा ये देखने की कोशिश करेंगे कि इसका जमाने नुजूल क्या है। तो ये इकरमा जो है वो बताते हैं कि सूरतुल बकरा अव्वल सूरतिन अनजलत बिल मदीना, सूरतुल बकरा पहली सूरत है जो मदीना के अंदर नाजिल हुई, ये सबसे पहली नाजिल होने वाली सूरत है। अलबत्ता यही बात मौलाना अब्दुलरहमान गिलानी साहब ने अपनी तहसीरुल कुरान में लिखी है कि 86 सूरतें मक्का में नाजिल हुई थी, और इस तरह इस एतबार से अगर तरतीब नजूली का लिहाज किया जाए तो ये 87 नंबर की सूरत है नाजिल होने के एतबार से, और इसका बेशतर हिस्सा जो है वो मदीना मदनी दौर में नाजिल हुआ। अलबत्ता इसकी कुछ आयतें जो है बहुत आखिर के मदीना के दौर में नाजिल हुई, यानी बल्कि इस सूरत के अंदर सबसे आखिर में कुरान मजीद में जो सूरत आयत नाजिल हुई थी वो भी सूरतुल बकरा के अंदर मौजूद है। तो ऐसा नहीं हुआ कि सूरतुल बकरा एक साथ नाजिल कर दी गई है, अलग अलग मरहलों पे अलग अलग वाकयात पेश आते रहे, अलग अलग हादसात के तहत आयतें नाजिल होती रही हैं। फिर वो जब आयत नाजिल हो जाती है अल्लाह के नबी पढ़ते तो अल्लाह के नबी बता देते कि इसको फला मकाम पर रखो, जो कातिबीन वही होते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कातिब होते थे, जो वही लिखने का काम करते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बता देते थे कि ये आयात मुझ पर नाजिल हुई है, इनको सूरतुल बकरा में रख दो, इनको सूरह आली इमरान में रख दो, इनको सूरतुल नूर के अंदर रख दो, और इनको सूरह निसा के अंदर फला मकाम पर रख दो। तो वो आयतें अलग अलग मौकों पे नाजिल होती है। जैसे आप लोग जानते हैं कि आप जब सूरतुल अलक पढ़ते हैं तो इब्तिदान 5 आयतें सूरतुल अलक की वो कब नाजिल हुई है, यानी पहली 5 आयत जो है वो बिल्कुल किस वक्त नाजिल हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह मालूम था आप लोगों को, माशाल्लाह। पहली 5 आयतें कब नाजिल हुई हैं, जब अल्लाह के नबी पर पहली वही आई है। लेकिन आप देखते हैं उसमें तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्ट मुखातब करके अल्लाह ताला उनको पढ़ने का हुक्म दे रहे हैं, फिर लेकिन जब वो सूरत के आखिर में जाते हैं तो आपको ये आपको पता चलता है कि ये फिर वो स्ट्रगल का दौर अल्लाह के नबी का शुरू हो चुका था, ये उस वक्त पांच आयतें बाद में आते हैं। यानी फिर सूरतुल जो है अलग की इब्तिदान 5 आयतें नाजिल हुई, फिर उसके बाद मुख्तलिफ अदवार में सूरह मुजम्मिल सूरह मुद्दसिर ये नाजिल हुई, और फिर वो अल्लाह के नबी का इतने जमाने तक के तन्हाई से अल्लाह के नबी दावत का काम करते रहे, और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलैलान दावत का काम करना शुरू किया, फिर मुशरिकीन ने सताना शुरू किया, तो फिर वो अबू जहल के बारे में यानी वो सूरतुल अलक की जो आखिरी आयतें हैं वो अबू जहल के बारे में नाजिल हुई है, यानी कई सालों बाद नाजिल हुई, इन 5 आयतों के बाद कई सालों के बाद वो नाजिल हुई। लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा कि उनको उठा करके अल्लाह के नबी साहब ने बताया कि इनको सूरतुल अलक में रखना है उन आयतों को, तो फिर वो 5 आयतों के बाद जो है वो आयतें रखी गई हैं जिसमें। तो अब जो जो नया पढ़ने वाला आदमी होगा वो कंफ्यूज हो जाएगा, बल्कि बाज़ लोगों ने इतराज़ किया कि एक तो कुरान मजीद कहता है कि ये आयतें जो है वो सूरतुल अलक की पहली वही के वक्त नाजिल हुई, तो इसमें फिर ये अबू जहल की बात कहाँ से आ रही है, ये मुखालिफत की बात कहाँ से आ रही है, अभी तो शुरुआत ही हुई है। तो वो उसको ये नहीं पता है कि सारी सूरत एक साथ नहीं नाजिल हुई थी, सूरत का कुछ हिस्सा बिल्कुल इब्तिदा में नाजिल हुआ, फिर दूसरी सूरतें नाजिल हुई, फिर ये आयतें नाजिल हुई, फिर अल्लाह के नबी ने कहा कि इन आयतों को फला सूरत के अंदर रखना है। तो वो अगर ये बेसिक ना मालूम आते अगर ये नहीं पता होगी तो पढ़ने वाला कंफ्यूज हो जाएगा, बल्कि बाज लोग एतराज करते हैं कि एक तो आप कहते हैं कि ये सबसे पहले नाजिल होने वाली आयतें हैं, तो फिर इसमें अबू जहल का जिक्र कहाँ से आ रहा है, अल्लाह के नबी की मुखालफत का जिक्र कहाँ से आ रहा है, आयतें नाजिल होते साथ थोड़ी ना मुखालफत शुरू हुई थी। तो ये एतराज वो लोग करते हैं जो ये जानते नहीं। तो सूरतुल बकरा ऐसा नहीं हुआ कि एक साथ पूरी सूरत नाजिल हो गई है और अल्लाह के नबी ने पढ़ करके सुना दिया है, इसकी जो आयतें हैं मुख्तलिफ मौकों पे नाजिल होती रही, यानी एक तरफ आप देखिए सबसे पहली सूरत जो है वो हिजरत करने के बाद सूरतुल बकरा नाजिल हुई है, और फिर आप ये देखिए कि सबसे आखिरी आयत भी सूरतुल बकरा ही के अंदर सबसे कुरान वो इंशाल्लाह मौका मिलेगा तो मैं बताऊंगा वो कौन सी आयत है। बहरहाल सबसे आखिरी आयत अलयौम अकमलतु लकुम दीनकुम आखिरी आयत नहीं, बहुत सारे लोगों को शक होता है कि अलयौम अकमलतु लकुम दीनकुम ये कुरान मजीद की आखिरी आयत है, ऐसी बात नहीं। तो जो सबसे आखिरी आयत है वो भी आप देखेंगे सूरतुल बकरा ही के अंदर मौजूद है। तो पता ये चला कि इसका बेशतर हिस्सा जो है वो मदीना के इब्तदाई दौर में नाजिल हुआ, अलबत्ता इसका कुछ हिस्सा मदीना के इख्तितामी दौर पे नाजिल हुआ। सूरह फातिहा के साथ सूरह बकरा का क्या ताल्लुक है, ये भी एक मौजू अहम होता है कि सूरतों की जो तरतीब है उसमें भी कोई ना कोई हिकमत होती है। सूरतुल फातिहा फिर सूरतुल बकरा फिर सूरह आली इमरान फिर सूरतुल निसा, तो एक मौजू ये भी बहुत अच्छा है कि हर सूरत के बाद जब हम किसी दूसरी सूरत का आगाज करें तो ये मुफस्सिरीन इसको बयान करते हैं बाद में, इसको नज़्म-ए-कुरानी कहा जाता है, कुरान मजीद का जो एक नज्म है, कुरान मजीद की जो एक तरतीब है
जो कुरान मजीद का एक सीक्वेंस है, जो क्रोनोलॉजी है, तो उस तरतीब में भी कोई ना कोई हिकमत होती है। कुरान मजीद में कुछ भी हिकमत के खिलाफ नहीं, क्योंकि कुरान मजीद है हकीम की किताब, कुरान मजीद अल्लाह की किताब है, तो इसकी हर आयत के बाद दूसरी आयत के आने में कोई ना कोई हिकमत होती है, हर सूरत के बाद दूसरी सूरत के आने में कोई ना कोई हिकमत होती है, हर मजमून के बाद जब दूसरा मजमून शुरू हो रहा होता है उसमें कोई ना कोई हिकमत होती है। तो सूरतुल बकरा के बाद सूरतुल फातिहा के बाद सूरतुल बकरा आया, तो इसकी क्या वजह है? एक तो बहुत, दोनों के दरमियान मुनासिबत क्या है, दोनों के दरमियान कनेक्शन क्या है, सूरह फातिहा और सूरह बकरा के दरमियान कनेक्शन क्या है? तो इसको उलमा ने बयान किया है, एक बड़ी खूबसूरत सी बात बयान की गई है कि सूरतुल फातिहा में बंदे ने अल्लाह से हिदायत तलब की थी। उसने कहा था इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि अल्लाह ताला मुझको सिराते मुस्तकीम दिखा, मुझको सिराते मुस्तकीम पर चला। मैंने बताया था कि हिदायत में दिखाने और चलाने दोनों के माने पाए जाते हैं, हिदायत इल्म का भी माना पाया जाता है और हिदायत अमल का भी माना पाया जाता है, हिदायत तौफीक का भी माना पाया जाता है। तो बंदे ने कहा अल्लाह ताला मुझको हिदायत चाहिए, मुझे हिदायत दे, मुझे रास्ता दिखा सिराते मुस्तकीम। तो वहां उसने हिदायत मांगी, तो अल्लाह ताला ने फिर सूरतुल बकरा के जरिए से उसको हिदायत फराहम कर दी। इसलिए पहली आयत में क्या फरमाया, अलिफ, दूसरी आयत में अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल्लिल मुत्तकीन। बंदे ने कहा था मुझे हिदायत चाहिए, अल्लाह ताला ने कहा ये किताब है हिदायत की, ये जो अब यहाँ से जो शुरुआत हो रही है यहीं से हिदायत तुमको मिलेगी। तो अल्लाह ने ये भी बता दिया हिदायत कहाँ से मिलेगी, अल्लाह ने ये भी बता दिया हिदायत कैसे मिलेगी। अल्लाह ने बताया हिदायत किताब से मिलेगी और हिदायत तकवा के जरिए से मिलेगी। तो बंदे ने हिदायत मांगी थी सूरतुल फातिहा में, अल्लाह ने सूरह बकरा की आगाज में ही बता दिया कि हिदायत कहाँ मिलेगी और कैसे मिलेगी, हिदायत किताबुल्लाह में मिलेगी और हिदायत तकवा के जरिए से मिलेगी। फिर उसके बाद मुत्तकीन की तफसील बयान की गई है। तो एक ये बहुत प्यारी मुनासिबत लगती है कि हिदायत मांगी थी बंदे ने सूरह फातिहा में, अल्लाह ने सूरह बकरा में हिदायत बता दी कि ये हिदायत है। और सूरतुल बकरा का सूरतुल फातिहा के साथ एक ताल्लुक ये भी बयान किया जाता है कि सूरह बकरा जो है वो सूरतुल फातिहा की शर्ह है। वैसे तो मैंने शुरू में आपको बताया था कि सूरतुल फातिहा एक तरह से पूरे कुरान का खुलासा है, तो हम ये कह सकते हैं कि सूरतुल फातिहा अकेले है और उसकी तफसीर जो है वो पूरा कुरान है। लेकिन एक बहुत खास बात ये भी है कि सूरतुल बकरा जो है वो सूरतुल फातिहा की तफसील है, सूरतुल फातिहा की वजाहत है। उसमें सूरतुल बकरा में इबादत की बात आई या का नाबुदू, फिर अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में उन इबादतों की तफसीलात बयान फरमा दी कि इबादत में फिर रोजा है, नमाज है, हज है, जकात है, उनकी डिटेल सारी आ गई। सूरतुल फातिहा में जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह की रुबूबियत की बात आई, तो सूरह बकरा के शुरू में ही अल्लाह ताला ने अपनी रुबूबियत की मजाहिर बयान फरमा दी, अय्युन नासु बुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, वहां पे रब रुबूबियत की बात आ गई। फिर अल्लाह की तारीफ हुई रहमान और रहीम की, तो वो बात आ गई। फिर आदम की पैदाइश की बात आ गई। फिर सूरतुल बकरा सूरतुल फातिहा के आखिर में दो गुमराह कौमों का जिक्र आया, गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, तो मग़ज़ूब अलैहिम की तो बहुत तफसील आ गई सूरतुल बकरा के, यानी बंदे ने कहा था मुझको मग़ज़ूब अलैहिम के रास्ते पे नहीं चलना है, अल्लाह ने सूरतुल बकरा के अंदर मग़ज़ूब अलैहिम की डिटेल बयान कर दी तफसीलन, और ज़ालिम की तफसील इख्तिसारन बयान की। यानी सूरह बकरा में यहूद के जरायम बहुत तफसील के साथ अल्लाह ताला ने बता दिए कि यहूद एक ऐसी कौम थी जिसको अल्लाह ने बड़ी नेमतों से नवाजा था, लेकिन उन्होंने ये गुनाह किए, ये गुनाह किए। यानी समझिए सूरतुल बकरा का एक बहुत बड़ा हिस्सा तो एक तरह से यहूदियों की चार्जशीट है, चार्जशीट जैसी होती है ना कि यहूदियों पर जो उनको खैर उम्मत के ओहदे और मनसब से हटा दिया गया, तो कौन कौन से जरायम यहूदियों से सरजद हुए थे जिसकी वजह से वो मनसब उनसे छीन लिया गया, उसकी बहुत डिटेल आपको सूरतुल बकरा में मिल जाएगी, अगर आपने सूरतुल बकरा का तर्जुमा पढ़ा है, या वैसे ही आप अगर कुरान मजीद पढ़ते हुए जो है वो थोड़ा सा ध्यान रखते हैं तो आप देखेंगे बनी इसराइल का जिक्र बहुत ज्यादा सूरतुल बकरा के अंदर आया है कि फला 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 और फला जुर्म तुमने किए थे। तो वहां सूरतुल फातिहा में बंदे ने कहा था कि अल्लाह ताला मग़ज़ूब अलैहिम के रास्ते पे नहीं चलाना, तो बंद अल्लाह ताला ने बता दिया कि देखो अगर मग़ज़ूब अलैहिम के रास्ते से बचना चाहते हुए ज़ालिम यानी जो ईसाई थे उनका जिक्र तफसील से नहीं आया है, इजमालन आया है, ब्रीफ एक इंट्रोडक्शन उनका आ गया है। लेकिन उसके फौरन बाद जब सूरह आले इमरान शुरू होती है उसमें यहूद का जिक्र ब्रीफ के साथ आया है और डिटेल के साथ
नसारा का जिक्र आ गया है। तो वहां बंदे ने कहा था मुझको दो लोगों के रास्ते पे नहीं चलना है, मखजूब अलहिम और जालिम, उनके रास्तों पे चलने से बचा। सूरह बकरा में मखजूब अलहिम की तफसील आ गई और सूरह आले इमरान में जालिम की तफसील आ गई। तो ये भी एक खूबसूरत बात है कि दोनों सूरतें जो है वो एक तरह से सूरह फातिहा में बंदे ने जो आखिर में दुआ की थी कि मुझको मखजूब और जालिम के रास्ते पे नहीं चलना है, उन दोनों का खुलासा सूरह बकरा और सूरह आले इमरान में आ गया। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने यहूद का तफसील से तस्करा कर दिया है और सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला ने नसारा का तफसील से तस्करा कर दिया है। तो ये भी एक मखसूस मुनासिबत उल्मा ने बयान की है और वो आप अगर जब पढ़ेंगे सूरह बकरा तो उसको आप महसूस करेंगे कि इस बात में दम है। जो मुफस्सरीन ने ये मुनासिबत ढूंढ करके निकाली है इस बात के अंदर दम है। और फिर क्योंकि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है तो उसमें कोई भी चीज़ ऐसे अलल टप नहीं होती है, कोई ना कोई हिकमत उसकी होती है। फिर उसके बाद एक मुनासिबत ये भी बयान की गई कि सूरतुल फातिहा का इख्तिताम भी दुआ पर हुआ है और सूरतुल बकरा का इख्तिताम भी दुआ पर हुआ है और दोनों दुआएं अपनी जगह पर बड़ी अजीम है। यानी इसमें रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्तना, वो सूरतुल बकरा के आखिर में और सूरह फातिहा के आखिर में भी दुआ है। तो ये भी एक दोनों सूरतों के दरमियान मुनासिबत है। तो ये भी एक जो है मुनासिबत बयान की गई है। आप कुरान मजीद में बात सूरतें होती है ना उनमें इस तरह की मुनासिबत, जैसे सूरह काफ़ सूरह बनी इसराइल में आपको बहुत सारी मुनासिबतें दिखेंगी, तो ऐसे ही सूरह फातिहा और सूरह बकरा के अंदर भी बहुत सारा कनेक्शन है, बहुत सारी कनेक्टिविटी है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? आप लोग जो है वो मेरे नोट्स पे डिपेंड ना रहा करें, मैं तो नोट्स बस ऐसे ही क्योंकि स्क्रीन पे कुछ दिखना चाहिए तो मैं नोट्स रख देता हूँ सामने। असल ये है कि आप लोग जो है वो अपने नोट्स खुद बनाइए। हमारे एक सलफ में से किसी का एक कॉल है कि बेहतरीन तालिबे इल्म वो है जो अपने बेहतरीन मस्मू लिख लेता है और बेहतरीन मकतूब याद कर लेता है। बेहतरीन मस्मू लिख लेता है और बेहतरीन मकतूब याद कर लेता है, मतलब जो अच्छी बात सुनता है उसको फौरन लिख लेता है और फिर जो अच्छी बातें लिखे रहता है उनको याद कर लेता है। शर शर का मतलब तफसीर, डिटेल, कमेंट्री। उर्दू हाई लेवल फुल बाउंसर, ऐसा है मामला। मैं तो समझ रहा हूँ कि मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि आसान आसान से अल्फाज आपके सामने रखूँ, फिर भी अगर कोई लफ्ज आपके एक समझ में ना आए तो आप मुझको बता दीजिए कि फला लफ्ज समझ में नहीं आया। ठीक है, मैं कोशिश कर, मैं इंग्लिश मेरी उतनी मजबूत नहीं है, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि अगर कोई लफ्ज मुश्किल हो गया उर्दू का तो मैं बयान कर दूँ। लेकिन अब यह है कि अब कुरान की तफसीर कर रहे हैं तो एकदम बच्चों के लिए तो तफसीर कर नहीं रहे, तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगी कुछ चीजें, आप लोगों को थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी उसमें। आगे बढ़ाते हैं, आपके मशवरे आप लोग ऐसे अलग से भी दे सकते हैं इंशाल्लाह। सूरतुल बकरा के मजामीन क्या है, ये भी एक जरा सा हम सूरत के शुरू होने से पहले देख लें कि सूरह बकरा के मजामीन क्या है, क्या क्या जो ऐसे बुनियादी टॉपिक हैं जिसको सूरतुल बकरा में मौजू बनाया गया है। बहुत अहम मौजू सूरतुल बकरा का अकीदे तौहीद, तो कुरान मजीद की तो तकरीबन सारी ही सूरतों का कहीं ना कहीं मौजू जो है वो अकीदे तौहीद होता ही है। तौहीद ही के लिए तो अल्लाह ताला ने बंदों को पैदा किया, तौहीद ही के लिए रसूलों को भेजा और तौहीद ही के लिए अंबिया आए, उनकी दावत का मरकज, उनकी दावत का मौजू, उनकी दावत का असल जो है वो मकसद और खुलासा तौहीद ही था। तो तौहीद से तो कुरान मजीद की शायद कोई सूरत ऐसी होगी जिसमें तौहीद को अल्लाह ताला ने उनवान ना बनाया हो, मौजू ना बनाया हो, जिसमें तौहीद पर गुफ्तगू ना की गई हो। जाहिर सी बात है सूरतुल बकरा का सा बहुत अहम तरीन मौजू तौहीद है, बल्कि तौहीद ही नहीं जो ईमान के सारे जुजियात हैं, यानी तौहीद, रिसालत, आखिरत, ये तीन अहम मौजू हैं। और आप सूरतुल बकरा में सूरह मक्की सूरतें हो या मदनी सूरतें हो, ये तीन मौजू आपको जरूर मिलेंगे। तौहीद का बयान होगा, तौहीद का बयान भी अलग अलग तरीके से होता है। एक तो तौहीद के दलाइल बयान किए जाते हैं, अल्लाह एक है, अकेला माबूद है, अकेला रब है, बेमिसल है, कोई उसके जैसा नहीं है। तो जो
ईमान बिल्लाह के हवाले से उसके दलाइल दिए जाते हैं, फिर उन पे जो शुभहात मुशरिकों के थे उनका रद्द किया जाता है, जो उनके एतराजात थे उनका जवाब दिया जाता है, जो उनके मिसकनसेप्शन थे उसको जो है रफा किया जाता है, उसको दूर किया जाता है। फिर जो है वो रिसालत का मौजू आपको मिलेगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और उनकी रिसालत पर जो एतराजात थे उसका जवाब दिया जाता है। इसी तरह आखिरत का मौजू भी कुरान मजीद की सारी सूरतों का मौजू होता है, कयामत आएगी, क्यों आएगी, उसके क्या दलाइल हैं और जब आएगी तो क्या हालात होंगे, उसका बयान होता है आमतौर पर। तो तौहीद का मौजू तो बहुत मरकजी मौजू है, बल्कि जो सबसे अजीम तरीन आयत है पूरे कुरान मजीद की, जो सूरतुल बकरा के अंदर मौजूद है, आयतुल कुर्सी जिसको हम कहते हैं, वो तो पूरा तौहीद का एक तरह से निचोड़ है, तौहीद का एक तरह से खुलासा आयतुल कुर्सी के अंदर मौजूद है। तो तौहीद का बयान आपको सूरतुल बकरा में बहुत मिलेगा, कुरान के मजामीन, सूरह बकरा के मजामीन अहम तरीन मौजू है। फिर दूसरी चीज इबादात का बयान, क्योंकि अल्लाह ताला ने बंदों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है और इबादतें अल्लाह ताला के यहाँ वही मकबूल हैं, काबिले कबूल हैं, एक्सेप्टेड हैं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पे की गई हैं। यानी अल्लाह ने हमको पैदा किया है, अपनी इबादत के लिए पैदा किया और आजाद नहीं छोड़ दिया, बल्कि अपनी इबादत के तरीके मुतय्यन कर दिए हैं कि इन तरीकों पर इबादत करोगे तो तुम्हारी इबादत अल्लाह ताला के यहाँ एक्सेप्टेड है, काबिले कबूल है। और वो तरीके कौन से हैं जो अल्लाह ने अपनी किताब में बताए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अंजाम दिए। तो इबादत जो है हमारी दीन का बहुत अहम टॉपिक है और सूरतुल बकरा में हर इबादत का नाम ले लेकर के जिक्र किया गया है। नमाज का की इबादत का जिक्र मिलेगा आपको, फिर उसके बाद जक़ात, उसकी तफसीलात, और सूरह जक़ात और सदक़ात का बहुत कुछ बयान आपको सूरतुल बकरा में, कई कई सूरतों में, रुकुआत में सिर्फ सदक़ात का बयान हुआ है, और सदक़ात में नफली सदक़ात भी आते हैं और फर्ज सदक़ात भी आते हैं। जब कुरान मजीद में सदका का लफ्ज आता है या तो वो सदकात से मुराद वो भी सदका होता है जो वाजिब है यानी जक़ात, और वो सदका भी मुराद होता है जो नफली सदका होता है। हम आमतौर पर जब सदका बोलते हैं तो उससे मुराद हम सिर्फ नफली सदका लेते हैं, पर कुरान मजीद में जब सदका बोलते हैं तो सदका से फर्ज जक़ात भी मुराद होती है, और सदका से जो आप नफली मुस्तहब सदका किसी को देते हैं जक़ात के अलावा जो खैरात आप देते हैं वो भी मुराद होती है। तो आप देखेंगे सूरतुल बकरा में कई कई जो है वो रुकुआत के अंदर महज सदकात का बयान आपको मिलेगा, सदकों का बयान, और उसमें वो फर्ज और मुस्तहब हर तरह के सदके। तो नमाज का बयान है, जक़ात का बयान है, फिर रोजों के बारे में तो जो आयाते सियाम जिनको कहा जाता है, रोजे वाली आयतें जिनमें रोजा फर्ज किया गया और रोजे के अहकाम बयान किए गए, या अल्लदीना आमनू कुतिबा अलैकुम सियामु कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो तुम पर रोजे फर्ज किए गए जैसे तुमसे पहले के लोगों पे फर्ज किए गए थे। तो वो आयत सियाम पूरी की पूरी आपको सूरह बकरा के अंदर मिलेगी, सारे अहकाम जो रोजे से मुतालिक जरूरी अहकाम है वो सब उन आयतों के अंदर बयान कर दिए गए। बल्कि मेरे ख्याल से और तो आपको कुरान मजीद में सियाम से मुतालिक उस तरह की आयतें नहीं मिलेंगी जितनी सूरतुल बकरा के अंदर मिल जाती हैं। फिर हज एक बहुत बड़ी इबादत है, यानी ये चार अरकान हैं, पांच जो इस्लाम के अरकान, उसमें से चार इबादतों के अरकान हैं। हज की तो आप जानते ही हैं कि हज की बहुत ज्यादा तफसीलात सूरतुल बकरा में मौजूद है, तो वो भी आपको कई कई रुकुआत में जो है वो हज का बयान आपको मिल जाएगा। तो ये भी बहुत एक अहम मौजू है इबादत का जो सूरतुल बकरा में कवर किया गया है, और अगर हम अच्छे से सूरतुल बकरा पढ़ लेंगे तो इन इबादात से मुतालिक जो फिकही अहकाम है, बुनियादी जो बेसिक अहकाम है नमाज के, रोजे के और जक़ात के और हज के, उनकी आपको मालूमात सूरतुल बकरा में मिल जाएगी। इसलिए मैं बोलता हूँ कि सूरतुल बकरा जो है वो एक पूरा कोर्स है दीन के अहम मालूमात का। फिर उसके बाद एक मौजू आपको सूरतुल बकरा में मिलेगा कि पिछली उम्मतों से जो गलतियां हुई थी उन पर तंबीह करना, उन पर खबरदार करना, क्योंकि सूरतुल बकरा ना एक तरह से शिफ्टिंग वाली सूरत है, यानी एक खैर उम्मत को हटाया जा रहा है उसके मनसब से और दूसरी खैर उम्मत को उस मनसब पर बिठाया जा रहा है, ये शिफ्टिंग हो रही है। यानी जैसे ताजपोशी होती है ना, वैसे सूरतुल बकरा में गोया कि उम्मत मोहम्मदिया की ताजपोशी हो रही है कि एक तो यहूदियों को हटाया जा रहा है उस मनसब से, खासतौर पर वो जो क़िबला की तब्दीली का जो मरहला है ना, तो वो एक तरह से एक टर्निंग पॉइंट है इस उम्मत के लिए कि वो किबला तब्दील किया जा रहा है। और आप सोचिए कि वो कितनी अहम चीज़ थी कि अल्लाह के रसूल बार बार ये चाहत कर रहे थे कि किबला तब्दील होना चाहिए, और फिर अल्लाह किबला तब्दील कर रहा है और उस पर जो यहूदियों की तरफ से फितना मचाया जा रहा है, तो वो पूरा जो पूरा एक तहवील किबला का जो बाब है ना, वो एक तरह का टर्निंग पॉइंट है सीरत का। यहूद को हटाया जा रहा है उनकी मनसब से और उम्मत मोहम्मदिया को उस अजीम मनसब पर
बिठाया जा रहा है। तो उससे पहले फिर यहूदियों को बताया जा रहा है कि तुमसे ये गलतियां सरजद हुई थी। तो अल्लाह ताला सिर्फ यहूदियों की तंबीह नहीं कर रहा, बल्कि एक तरह से उम्मते मोहम्मदिया को बता रहा है कि देखो ये खताएं तुमसे नहीं होनी चाहिए जो तुमसे पहले वाली उम्मतों से हुई है। अगर ये गलतियां तुम करोगे तो फिर तुम भी इस मनसब के लायक नहीं हो, तुमको इस मनसब पे बिठाया जा रहा है और यहूदियों को इससे हटाया जा रहा है। तो वो हमारी एक जिम्मेदारी, एक उम्मते मोहम्मदिया की जिम्मेदारी कितनी बड़ी है, वो उसका आपको अहले ईमान को जो है उनके मकाम और उनकी जिम्मेदारियों से भी आगाह किया जा रहा है। तो सूरतुल बकरा हमको इस जो है बात को जहन में रख करके पढ़ना चाहिए कि ये हमारी ताजपोशी के मौके पे अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत जो नाजिल हुई, यानी इतनी बड़ी उम्मत अल्लाह ताला मबूस कर रहा है, इंसानियत की बागडोर इनके हाथ में दी जा रही है और नबियों का काम इनके सुपुर्द किया जा रहा है, तो ये इतना बड़ा मकाम, तो ये मकाम जो है वो जिम्मेदारियां भी उसके साथ आती हैं। जितना बड़ा मकाम होता है उतनी बड़ी जिम्मेदारियां होती हैं, उन जिम्मेदारियों से आगाह किया जा रहा है। इसलिए वो देखिए आप शुरुआत ही जो है वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े से हो रही है कि तुम हो जमीन पर क्या, तुम्हारी हैसियत क्या है, तुमको जमीन पर क्या बन करके रहना है, किस लिए तुम जमीन पर भेजे गए हो। सूरतुल बकरा की शुरुआत में ही जब हजरत आदम का वाक़ा बयान किया जाता है तो ये जहन में बात डाल दी जाती है कि तुम हो कौन, तुम्हारी हैसियत क्या है, तुम्हारी हकीकत क्या है, तुम आए कहाँ से हो, तुम आए किस लिए हो, जाना कहाँ पर है तुमको, कौन है जो तुम्हारा दुश्मन है और वो दुश्मन क्या साजिशें करता है तुम्हारे खिलाफ, कैसे तुमको अपने रास्ते से रोकने की, अल्लाह के रास्ते से रोकने की कोशिश करेगा। वो जब आप वो शुरू में जब सूरह बकरा में आप आदम अलैहिस्सलाम का वाक्य पढ़ते हैं बहुत दिलचस्प, तो एक इस्टेब्लिश हो जाता है कि आपको आपके मनसब, आपके ओहदे, आपके मकाम का एहसास दिलाया जा रहा है। तो ये कि अहले ईमान को उनकी उनका मकाम, उनका मनसब, उनका मर्तबा, उनकी वैल्यू बताई जाती है, फिर उनकी जो जिम्मेदारियां हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो उनके कंधों पर डाली है उसका एहसास कराया जाता है। फिर सूरह बकरा में मुस्लिम समाज की एक तस्वीर कशी, यानी एक इस्लामी सोसाइटी कैसी होती है, तौहीद की बुनियाद पर उठने वाली सोसाइटी, तो उसके उसकी एक यानी इस्लाम का एक आप ये कह लें कि एक उसकी उसका एक समाजी पहलू इस्लाम का, क्योंकि इस्लाम जो है वो महज अकीदे का नाम नहीं है, इस्लाम एक निज़ाम का नाम है। तो उस निज़ाम का जो एक समाजी पहलू है, एक जो है उसकी इस्लामिक सोसाइटी, तौहीद पर बनने वाली सोसाइटी, वो आपको सूरतुल बकरा में दिखाई देती है। खासतौर पे सोसाइटी का जो सबसे बेसिक एलिमेंट होता है, सबसे बुनियादी उनसुर होता है, वो होता है मियाँ बीवी का रिश्ता। तो आपको वो देखिए कितनी खूबसूरती के साथ सूरतुल बकरा में उसको डिफाइन किया जाता है, मियाँ बीवी के ताल्लुकात कैसे होने चाहिए, दोनों की जिम्मेदारियां क्या हैं, दोनों के हुकूक क्या हैं, तो निकाह के बारे में भी, फिर ये कि कभी वो मरहला आ गया है कि अब वो निकाह नहीं निभाया जा रहा है, परेशानियां आ रही हैं इस दिवाजी जिंदगी में, तो उनको कैसे हल करना है, कैसे उसके साथ डील करना है, कैसे इख्तिलाफात के साथ डील करना है। फिर कभी नई मरहला ऐसा आ गया कि अब नहीं चलने वाला है, तलाक की नौबत आ गई है, तो फिर वो तलाक के खूबसूरत कवानी और खुला के अहकाम, फिर वो दूध पिलाने के मसाइल, सारी चीजें, वो जो एक एक सोशल एक सोशल पहलू जो है एक इस्लाम का, यानी तौहीद पर वो बनने वाली एक सोसाइटी का जो एक सोशल पहलू है, उसको भी सूरतुल बकरा में जो सोशल मसाइल हैं हमारे, समाजी मसाइल हैं, उनको भी सूरतुल बकरा में मौजू बना करके और उसकी भी वजाहत की जाती है। तो वो भी एक जो सोशल टॉपिक्स है, यानी हम उसको कह लें कि जो फिक्हुल उकूद या फिक्हुल मुआमिलात, उसका भी आप यानी जो हमारे यहाँ दीन जो है वो अमल की सतह पर दो हिस्सों में तकसीम होता है ना, अमल जो हमसे मुतालबा किया जाता है, अमल सवाले, तो अमल सवाले दो तरह का होता है, एक होता है इबादात का एक पूरा पहलू है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, और दूसरा है मामलात का पहलू, उसमें माली अहकाम है, उसमें निकाह तलाक से मुतालिक अहकाम है। तो आप देखते हैं कि इबादात के पहलू में भी बहुत डिटेल आपको मिल जाती है सूरतुल बकरा के अंदर, फिर मामलात के पहलू में माल के मसाइल हैं, ज़कात के मसाइल, चैरिटी के मामला, फिर कर्ज की देखिए कितनी तफसील सूरतुल बकरा में कर्ज किया जाती है, तो कर्ज से मुतालिक अहकाम, वुयू से मुतालिक अहकाम, फिर निकाह से मुतालिक अहकाम, तलाक से मुतालिक अहकाम, खुला से मुतालिक अहकाम, तो दोनों तरह के आमाल को ये सूरतुल बकरा कवर करती है। इतनी बड़ी सूरत है ना, मैंने शुरू में आपको गालिबन बताया था कि इसको कोई एक टॉपिक क्यों नहीं दिया गया, जैसे सूरतुल निसा को एक टॉपिक दे दिया गया कि सारे औरतों से मुतालिक अहकाम बयान होंगे, सूरतुल बकरा में इतने सारे मौजूआत कवर किए गए हैं तो उसको एक टॉपिक क्या दे,
इसलिए बस उसकी शनाख्त के लिए उसका नाम सूरतुल बकरा रख दिया गया, वरना उसमें तो बहुत सारे आकाम है ना। तो पूरा एक इबादत के निजाम को भी सूरतुल बकरा कवर कर रही है, दूसरी तरफ उकूद है, मामलात है, इबादत और मामलात, ये दो पहलू होते हैं अमल के। तो इबादत के जो पहलू हैं उनको भी सूरतुल बकरा कवर करती है, फिर मामलात के जो पहलू हैं, माली मसाइल हैं, निकाह तलाक से मुतालिक मसाइल हैं, उनको भी सूरतुल बकरा कवर करती है। तो वो जो एक खूबसूरत सा एक मुस्लिम माशरा होता है ना, एक यानी आइडियल मुस्लिम माशरा कैसा होना चाहिए, एक आइडियल मुस्लिम माशरा वो होता है जिसमें इंसान का ताल्लुक अल्लाह से भी बहुत मजबूत है और इंसान के आपसी ताल्लुकात भी मजबूत है, वो एक आइडियल इस्लामी माशरा है। और तौहीद पर उठने वाली जमात कैसी होती है जिसकी बुनियाद में तौहीद रखी गई हो, तो उस आइडियल मुस्लिम माशरे की इमेज जो है वो हमको सूरतुल बकरा दिखाती है, इबादत के पहलू से भी, सियासत के पहलू से नहीं, जिहाद और किताल के भी आकाम, वो भी सोसाइटी का एक पहलू वो भी होता है, सियासत का, डिफेंस का, वो भी हमको सूरतुल बकरा, यानी जिस तरह से सियाम जो है उसकी फर्जियत की आयतें आपको मिलती हैं, उसी तरह किताल की फर्जियत की आयतें भी आपको सूरतुल बकरा के अंदर मिलती हैं। तो वो खूबसूरत सा एक पूरा एक मुस्लिम सोसाइटी, उसका इबादत का पहलू, उसकी पॉलिटिक्स का पहलू, उसके जो आपसी रिलेशंस होते हैं उनका पहलू, फिर उसके बाद एक उसके अंदर जो है वो निकाह तलाक के मामला होते हैं उनके पहलू, माली मामला के पहलू, तो वो पूरी सोसाइटी को कवर करके अपन एक ओवरऑल जब आप देखते हैं सूरतुल बकरा को, तो आपको उसमें एक जीता जागता इस्लामी मुस्लिम मुआशरा दिखाई देता है। तो ये एक मौजू है सूरतुल बकरा का। फिर सूरतुल बकरा का एक बहुत अहम मौजू है मुनाफिकीन से खिताब, और मैंने आपको शुरू में वो बात बताई कि आपको मक्की सूरतों में मुनाफिकीन का मौजू नहीं मिलेगा, क्योंकि मक्का में मुनाफिक कोई नहीं था, या तो खुले मुसलमान थे या तो खुले काफिर थे, निफाक की वहां पे कोई जरूरत ही किसी को नहीं पेश आई। लेकिन जब मदीना में आ गए तो फिर एक तबका ऐसा था जिसको बजाहिर मुसलमान दिखना था लेकिन दिल में उसके कुफ्र था, वो लोग थे मुनाफिकीन, और उनको खास तौर पे टच किया गया। यानी आप देखिए सूरत बकरा के शुरू में ही मुनाफिकीन का जिक्र काफिरों और मुसलमानों से ज्यादा आया है, मुनाफिकीन को बहुत शिद्दत के साथ उसमें जो है वो मुखातब किया गया और उनकी मिसालें बयान की गई और उनको समझाया जा रहा है। जब हम मुनाफिकीन का जिक्र सूरत बकरा में पढ़ते हैं तो हमारे, या कुरान मजीद में कहीं पे भी जब मुनाफिकीन का जिक्र आता है तो हमारे जहन में ये बात होती है कि अच्छा वो अल्लाह के नबी के जमाने में मुनाफिक होते थे, कभी ये हम सोचते हैं अच्छा वो है थे मुनाफिकीन और वो चले गए, फिर हमको लगता है खत्म हो गया मुनाफिकीन का दौर, लेकिन ऐसा होता नहीं। कभी भी मुस्लिम माशरा मुनाफिकीन के वजूद से खाली नहीं रहा है। ये अलग बात है कि अल्लाह के नबी की वफात हो गई तो अब हमारे पास किसी को मुनाफिक करार देने के लिए कोई वो नहीं रह गया, कोई जरिया नहीं रह गया कि हम किसी पर मुनाफिक होने का हुक्म लगाएं, या तो हम किसी को मुसलमान कहेंगे या तो काफिर कहेंगे, क्योंकि निफाक दिल के अंदर होता है और दिल के हालात अल्लाह ही ताला जान सकता है। तो अल्लाह ताला गैब की खबरों के जरिए से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता देता था कि फला फला लोग मुनाफिक है और उनके अलामतें बता देता था, पर अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई, वही का नुज़ूल खत्म हो गया, अब हम किसी आदमी के बारे में यकीन से नहीं कह सकते कि फला आदमी मुनाफिक है नबी के बाद, या तो हम कहेंगे मुसलमान है, अगर वो कुफ्र या चीजों का इजहार करेगा उस पर हुज्जत कायम हो जाएगी, तकफीर का प्रोसीजर है वो पूरा चलाया जाएगा, तो या तो उसको काफिर कर देंगे, इस्लाम से खारिज हो गया, या तो इस्लाम के अंदर है, दो ही चीजें। लेकिन मुनाफिकीन होते हैं, ये अलग बात है कि हम अब किसी के बारे में कंफर्म नहीं कर सकते कि मुनाफिक है, पर इन इस्लामी जो समाज है, मुसलमानों का जो तबका है, वो मुनाफिकीन से कभी भी खारिज नहीं रहता। यानी ऐसे लोग होते हैं बहरहाल हमारे माशरे के अंदर जो जबान से अपने आप को मुसलमान बोलते हैं लेकिन उनके दिल सियाह होते हैं, उनके दिल काफिरों के साथ लगे हुए होते हैं। तो कम से कम एक एक मुनाफिकीन की पहचान हमको दे दी जाती है सूरतुल बकरा के अंदर, और उन पहचान के जरिए से कम अपने एनिमी को, अपने दुश्मनों को पहचान ले कि दुश्मन एक तो खुले दुश्मन है, कुछ दुश्मन हमारे अंदर रह करके हमको खोखला कर रहे होते हैं, वो हमारे साथ होते हैं तो हमको कहते हैं तुम्हारे ही तो है हम, और जब अपने शैतानों के पास जाते हैं तो कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ हैं, मुसलमानों से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है। तो वो मुनाफिकीन का कैरेक्टर आप नजर में रखेंगे ना, तो आपको दिखाई देगा कि मुस्लिम माशरों के अंदर भी ऐसे अफराद, उनको हम मुनाफिक नहीं कह सकते यकीन के साथ, लेकिन उनका कैरेक्टर मुस्लिम माशरों के अंदर मुनाफिकाना होता है, जो हमारे बीच में रह करके काफिर की जबान बोल रहे होते हैं, वो हमारे बीच में रह करके अहले कुफर के तर्जुमान बने हुए होते हैं, वो हमारे बीच में रह करके इस्लाम पर, नबी पर, कुरान पर मुसलसल हमलावर होते हैं, हालांकि उनके नाम मुसलमानों जैसे होते हैं, वो जबान से ला इलाहा मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ रहे होते हैं और उनका दिल इस्लाम से खाली होता है। तो वो मुनाफिकीन की पहचान दे दी जाती है। हम आमतौर पर मुनाफिकीन के बारे में पढ़ते हैं ना तो हमारे जहन में आता है अच्छा ठीक थे मुनाफिक खत्म हो गए, लेकिन
मुनाफिक कभी भी खत्म नहीं हुए, हर जमाने में हमारे दौर में भी बहुत सारे मुनाफिकिन मुनाफिक सिफत लोग बहरहाल आपको दिखाई देंगे, कभी टीवी चैनल पर बैठ करके नबी पर एतराज कर रहे होते हैं, कभी कुरान पर एतराज कर रहे होते हैं, कभी मुसलमानों पर बेजा एतराज कर रहे होते हैं, हालांकि उनके नाम मुसलमानों जैसे होते हैं। तो वो सूरह बकरा ना वो आपको एक तराजू देती है, आपको एक नजर देती है, एक हिकमत देती है, एक बसीरत देती है। उस बसीरत की रोशनी में आप मुनाफिकाना कैरेक्टर को अपने मुआशरे के अंदर डिटेक्ट कर सकते हैं। वो नजर देती है कि आपको समझ में आता है ये कैरेक्टर है जो मुनाफिकाना कैरेक्टर है, ये आमाल और किरदार है जो मुनाफिकाना आमाल और किरदार है। तो मुनाफिकीन के हवाले से आपको तफसीलात सूरतुल बकरा के अंदर मिल जाती है। ये मौजू मैंने इसलिए बता दी ताकि फिर आप जब सूरतुल बकरा पढ़ें तो इस पस मंजर में आयतों को पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाह, समझ में आया? पस मंजर यानी कॉन्टेक्स्ट। तौहीद का मतलब होता है अल्लाह ताला को एक मानना। इंग्लिश अभी तो नहीं है, चलिए आगे बढ़ते हैं। टाइम कम है। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। سورة البقرة کا ہم لوگ آغاز کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم، یہ کون سے حروف ہیں؟ ان کو کہا جاتا ہے حروف مقطعات۔ مقطعات کیا مطلب ہوتا ہے مقطعات کا؟ مقطعات یہ قطع سے بنا ہے، اور قطع کا مطلب ہوتا ہے काटना। तो मुकत्तात इनको क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जुदा जुदा है, आपस में एक दूसरे से कटे हुए। यानी आप अलम नहीं पढ़ते ना, जब ये अल्फाज आते हैं तो आप इनको मिला करके नहीं पढ़ते, अलम नहीं पढ़ते आप। आप क्या पढ़ते हैं? अलिफ को अलग पढ़ते हैं, लाम को अलग पढ़ते हैं, मीम को अलग पढ़ते हैं। अलिफ लाम मीम अलग अलग पढ़ रहे हैं। तो क्योंकि ये जुदा जुदा है, अलग अलग इनको पढ़ा जाता है, इसलिए इनको हुरूफ मुकत्तात कहा जाता है। एक चीज ये हो गई मुकत्तात के मुतरादिफात, जिसको सिनोमिनस बोलते हैं ना हम लोग। मुतरादिफ का मतलब होता है हम माना। तो मुकत्तात के अलावा इन हरफों को और क्या कहा जाता है? मुकत्तात के अलावा इन हरफों को अवाइलुस्सुवर या फवातिहुस्सुवर भी कहा जाता है। अवाइलुस्सुवर, सुवर का मतलब होता है ये सुवर, सीन वा और सुवर, इसका मतलब होता है सूरतों, सूरतें, सूरत उसकी जमा आती है सुवर। तो अवाइलुस्सुवर यानी वो हुरूफ जो सूरतों के आगाज में आते हैं। अवाइल ये अव्वल हम बोलते हैं ना, उसी से अवाइल बनाए जमा कि वो अलहरूफ जो सूरतों के अव्वल में इब्तिदा में आते हैं, अवाइलुस्सुवर। और फवातिहुस्सुवर, फवाते फातह की जमा है, यानी वो हुरूफ जिनसे सूरतों का आगाज होता है, इनको हुरूफ मुकत्तात के अलावा अवाइलुस्सुवर और फवातिहुस्सुवर भी कहा जाता है। यानी वो हुरूफ जिन जो सूरत के आगाज में आते हैं और जिनसे सूरतों का आगाज होता है। और आप लोग ये जानते हैं कि जो हुरूफ मुकत्तात ही कभी भी बीच में नहीं आते, ये हमेशा कुरान मजीद के सूरतों के आगाज ही में आते हैं, शुरू ही में आते हैं, बीच में कहीं नहीं आएगा आपको। कहीं भी अलिफ लाम मीम हा मीम नून ये सब बीच में नहीं मिलेगा, हमेशा कुरान मजीद की सूरतों के शुरू में मिलेगा। तो अवाइलुस्सुवर और फवातिहुस्सुवर इनको कहा जाता है। तीसरी चीज, ये जो आयात जो है कुरान मजीद की, वो तीन तरह की होती हैं। ये बहुत एक खूबसूरत एक मुफस्सिर है, उन्होंने इस तकसीम की कि कुरान के आयतें तीन तरह की होती हैं। एक होती हैं मुहकमात, एक होती हैं मुतशाबेहात, और एक होती हैं मुकत्तात। बाज लोग दो ही हिस्सों में तकसीम करते हैं, कुरान मजीद में भी ये दो चीजें कही गई हैं, पर आप उसको आसानी के लिए तीन हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। मुहकमात का मतलब होता है ऐसी आयात की जिनके माना भी मालूम हो और उन माना से जो मुराद लिया गया है वो भी मालूम है। मुहकम का मतलब होता है वो बिल्कुल तफसील पता है, हमको मानी भी पता, उन मानी के से क्या मुराद दिया गया है, क्या उसका मकसूद है, क्या उसकी हकीकत है, वो भी हमको पता है। कुरान मजीद में कहा गया कि मैता हराम है, मुर्दार हराम है, तो हमको पता है मैता का मतलब मुर्दार होता है, और मुर्दार कौन कौन से होते हैं ये भी हमको पता है। तो
तो मुहकम का मतलब होता है ऐसी आयतें जिनका माना और जिनकी हकीकतें हमको अच्छे से पता हैं। तो कुछ अक्सर कुरान का हिस्सा मुहकमात पे मुश्तमिल है, यानी ऐसे अल्फाज हैं जिनके माना भी पता हैं और उनकी हकीकतें भी हमको पता हैं, इसलिए हमको बार बार कुरान मजीद में गौर करने का हुक्म दिया गया है। क्योंकि हम गौर करेंगे तो कुरान के मानी को भी समझ मिलेंगे और उन मानी की हकीकतों को भी समझ लेंगे। कुरान की कुछ आयतें हैं जो मुतशाबहात हैं। मुतशाबहात का मतलब ये होता है कि वो आयतें जिनका माना तो पता है हमको लेकिन उनकी हकीकतें हमको नहीं पता है, हम उनकी हकीकतों में की गहराई में जाकर के नहीं मालूम कर सकते, बस उसके माना तक के हमको महदूद रहना है। मसलन कुरान मजीद में कहा गया, अर रहमान अलल अर्शी इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी है। अब हमको रहमान का माना भी पता है, हमको अर्श का माना भी पता है और हमको इस्तवा के माना भी पता है, लेकिन अब वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का अर्श कैसा है, क्योंकि वो गैबियात में से है तो हमको उसकी डिटेल नहीं पता लग सकती कि हकीकत क्या है उसकी। जैसे हमको कहा जाता है, कुरान मजीद में कहा गया कि मतलब तुम जो है फला जानवर मत खाओ, तो हमको वो जानवर के बारे में पता है कि ये जानवर ऐसा है, उसकी हकीकत ये है, पर हमसे कहा गया अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी, तो अल्लाह का अर्श कैसा है उसकी कैफियत हमको नहीं पता। फिर वो मुस्तवी हुआ है, जलवागर हुआ है, इस्तवा उसने किया है, तो वो इस्तवा की क्या कैफियत है, अल्लाह ताला ने कैसे अर्श पर जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर कैसे मुस्तवी हुआ, वो उसके इस्तवा की कैफियत हमको नहीं पता है, तो उसकी हकीकत से हम वाकिफ नहीं। मसलन अल्लाह ताला के हाथ में, तो कुरान मजीद में कहा गया यदुल्लाह, अल्लाह ताला के हाथ में, तो अब अल्लाह ताला का हाथ, हाथ के माना तो हमको पता है, यद का मतलब होता है हाथ, पर अल्लाह का हाथ कैसा है उसकी हकीकत क्या है ये हम नहीं जानते। तो ये जो यानी माना मालूम होता है पर उसकी कैफियत मजहूल होती है, उसकी हकीकत मजहूल होती है, वो मालूम नहीं होती है। तो ये ऐसी आयात भी हैं जो मुतशाबिहात हैं। और तीसरी किस्म की आयात वो आयात हैं जिनको हम कहते हैं मुकत्तात, ऐसे हुरूफ हैं ये जिनके माना भी मालूम नहीं है, या तो उनके माना है ही नहीं या फिर ये कि है लेकिन हमको नहीं मालूम है, दोनों तरह के कौले उठाते। कुछ लोगों ने कहा है कि ये जो हुरूफ मुकत्तात होते हैं इनका कोई माना ही नहीं है, और कुछ लोगों ने कहा माना है लेकिन हमको नहीं पता है। तो बहरहाल कुछ अल्फाज हैं ऐसे, अक्सर आयतें ऐसी हैं जिनके माना है और हमको पता भी है, उनकी हकीकतें भी हमको पता है। वो तशाबेहात वो अल्फाज हैं जिनके माना तो हमको मालूम है लेकिन उनकी हकीकतें हमको नहीं मालूम है। और कुछ अल्फाज मुकत्तात हैं, जो हरूफ मुकत्तात हैं, तो ये हरूफ हैं, ये अल्फाज नहीं है, ये हरूफ हैं, और इन हरूफ के ना माना हमको पता है ना ही इनके हकीकतें हमको पता है, तो इनके माना ही हमको नहीं पता है, या तो इनके माना होंगे या तो होंगे ही नहीं माना। अब हुरूफ मुकत्तात के बारे में कुछ तफसील हम देख लेते हैं, कुरान मजीद में हुरूफ मुकत्तात क्या हैं, कितने हैं। कुरान मजीद में 29 सूरतें हुरूफ मुकत्तात से शुरू होती हैं, 29 सूरतें हैं जो हुरूफ मुकत्तात से शुरू होती हैं, कुल 114 सूरतें हैं, उसमें से 129 सूरतें हुरूफ मुकत्तात से शुरू होती हैं। और हुरूफ मुकत्तात जो है वो तीनों तरह के हैं, एक हर्फ भी है, होता है कभी सूरतों के शुरू में, कभी दो हुरूफ होते हैं, कभी तीन हुरूफ होते हैं, कभी चार होते हैं, कभी पांच होते हैं, पांच से ज्यादा नहीं है। कुछ सूरतों के शुरू में एक हर्फ मुकत्तात होता है, कुछ के शुरू में दो होता है, कुछ के शुरू में तीन होता है, कुछ के शुरू में चार होता है और कुछ के शुरू में पांच होता है, पांच से ज्यादा हुरूफ मुकत्तात नहीं है। तीन सूरतें ऐसी हैं जो एक हर्फ से शुरू होती हैं, एक हर्फ मुकत्तात से शुरू होती हैं, स्वाद, काफ और नून, है ना, सूरत तो स्वाद भी ये पूरा स्वाद से शुरू हो रही है, और सूरह काफ और सूरह नून, इनके नाम भी असल में इन्हीं हरूफ मुकत्तात पर, सूरह स्वाद, सूरह काफ, सूरह नून, तो ये तीनों सूरतें एक हर्फ मुकत्तात से शुरू हो रही हैं। नौ सूरतें ऐसी हैं जो दो हरूफ से शुरू होती हैं, नौ सूरतें ऐसी हैं जो दो हरूफ से शुरू होती हैं, ताहा, सूरह ताहा बे, ताहा से दो हरूफ से शुरू हो रही है, तासीन, सूरतुन नमल उससे शुरू होती है, सूरह यासीन, यासीन से शुरू होती है। फिर छह सूरतें हैं, सूरह गाफिर, सूरह फुसिलत, सूरह जुखरुफ, दुखान, जासिया, अहकाफ, ये छह सूरतें हामीम से शुरू होती हैं, इनको हवामीम भी कहा जाता है, हवामीम वो सूरतें जो हामीम से शुरू होती हैं। तो कुल नौ सूरतें हैं जो दो हरूफ मुकत्तात से शुरू होती हैं, ताहा, सूरतुन नमल, सूरह यासीन, सूरह गाफिर, सूरह फुसिलत, सूरह जुखरुफ, सूरह दुखान, जासिया और अहकाफ। 13 सूरतें ऐसी हैं जो तीन हरूफ से शुरू होती हैं हरूफ मुकत्तात में, कौन कौन सी सूरतें हैं वो, छह सूरतें अलिफ लाम मीम से शुरू होती हैं, जिनमें से एक ये सूरत भी है जिसको हम जिसकी तफसीर देख रहे हैं, सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, सूरह अनकबूत, सूरह रूम, सूरह लुकमान, सूरह सजदा, ये अलिफ लाम मीम से शुरू होती हैं।
पांच सूरते अलिफ लाम रा से शुरू होती हैं, यूनुस, हूद, यूसुफ, इब्राहिम, और ता सीन मीम से दो सूरतें शुरू होती हैं, शारा और कसस। तो ये तीन हरूफ से शुरू होने वाली सूरतें हैं। फिर कुछ सूरतें, दो सूरतें जो है वो चार हरूफ से शुरू होती हैं, अलिफ लाम मीम साद, ये आराफ से शुरू होती हैं, और अलिफ लाम मीम रा, ये सूरा रात, ये सूरे आराफ और सूरा रात। और दो सूरतें पांच हरूफ से शुरू होती हैं, काफ, हा, या, आइन, साद, ये सूरे मरियम में ये पांच हरूफ हैं, हरूफ मुकत्तात के, और सूरे शूरा हामीम ऐन सीन काफ। तो पांच तरह के हरूफ मुकत्तात कुरान मजीद में बयान हुए हैं। पांचवी चीज हरूफ मुकत्तात के बारे में, कि इन हरूफ के माना से मुतालिक कोई भी रिवायत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही सनद के साथ मनकूल नहीं है। ये जितने भी हरूफ हैं, हामीम ऐन सीन काफ, काफा, या, इन, स्वाद, अलिफ लाम मीम रा, अलिफ लाम मीम स्वाद, अलिफ लाम रा, स्वाद, काफ, नून, जिनसे सूरतों की शुरुआत हो रही है, किसी भी सही रिवायत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनके मानी नहीं बयान किए गए। ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके मानी बयान किए, ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनके मानी पूछे। ना नबी ने बयान किए, ना सहाबा ने पूछे। तो आपको हालांकि तफसीर की किताबों में बहुत सारे अकवाल मिल जाते हैं मुफस्सिरीन के, कोई जो है वो कह देता है कि ये सूरतों के नाम है, कोई कह रहा है कि अल्लाह ताला के नाम है, कोई कह रहा है कि ये जो है वो अल्लाह ताला की कस्में हैं, अलग अलग अकवाल आपको मिलते हैं। लेकिन ये सारे अकवाल जो आपको तफसीर की किताबों में मिलते हैं, ये सब के सब सिर्फ जन है, गुमान है। इनमें से किसी के पास भी कुरान और सुन्नत से कोई दलील ऐसी नहीं है जिसकी बुनियाद पर उन्होंने कहा। सबने अपने ख्यालात का इजहार किया है और अपने तौर से जोड़ने की कोशिश की है। मसलन कुछ लोगों ने कहा कि अली अर रहमान में अलिफ लाम रा हो गया, और फिर एक जगह पे हामीम आ गया, फिर एक जगह पे नून आ गया, तो सब तीनों को मिला दिया गया तो अर रहमान बन गया। लेकिन ये सिर्फ बस महज ख्यालात है, इनमें से किसी के पास भी कोई सही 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 और सरीह दलील नहीं मौजूद है। लिहाजा जितने भी अखबार आपको, अखबार आपको बहुत मिलेंगे, आप तफसीर की किताबें खोल लें, मैंने उसको जमा ही नहीं किया, वरना बहुत ज्यादा अखबार है। कि कोई कह रहा है कि कसम है, कोई कह रहा है कुरान की सूरतों के नाम है, कोई कहता है कुरान के नाम है, कोई कहता है ये अल्लाह ताला के नाम है, कोई कहता है कि इनको मिलाया जाए तो कोई अलग नाम बनेगा जो इसमें आजम है अल्लाह ताला का, बहुत अखबार है। मैंने उनको इसलिए यहाँ पर जिक्र नहीं किया क्योंकि उनमें से किसी भी कॉल के पास कोई ऐसी मुस्तनद मोतबर दलील नहीं है जिनकी बुनियाद पर उन्होंने कहा। सबने अंदाजा लगाया है, और कुरान मजीद अंदाजा लगाने वाली किताब नहीं है। तो ये बात हमेशा याद रखना चाहिए, क्योंकि आपको अकवाल बहुत सारे जब आप तफसीर की किताबें खोलेंगे तो मिलेगा। तो आपको याद रहना चाहिए कि इन अकवाल की बुनियाद जो है वो किसी, यही बात जो है वो इन्होंने कही है, इमाम शौकानी ने अपनी तफसीर में फतुल कदीर में, वइदा अरफ्त हादा फालम अन्न मन तकल्लमा फी बयान मआनी हादिहिल हुरूफ जाज़िमन बि अन्न ज़ालिका हुवा मा अराद अल्लाह अज़्ज़ वजल फ़क़द ग़लित अक़बह अल-ग़लती व रकिबा फी फ़हमिही व दअवाहु अअज़म अश-शतकी। इमाम शौकानी फरमा रहे हैं कि फालम, जान लो, अन्न मन तकल्लमा फी बयानी मानी हाजिर हरूफ, कि जिन लोगों ने इन हरूफ के मानी को बयान करने के लिए गुफ्तगू की है, अपने जो है कलाम में इनके मानी बयान किए हैं, जाज़िमन और यकीनी तौर पे कहा है, भी अन्न ज़ालिका हुआ मा अरादहुल्लाहु अज़्ज़ वजल, कि अल्लाह ताला ने यही चाहा है, इनकी अल्लाह की मुराद इन हरूफ से यही है, फकत गलीता अकबह गलती, उसने बहुत बड़ी गलती की। क्योंकि यकीन के साथ कोई कैसे कह सकता है जब कुरान मजीद में और हदीस में उसके माना बयान ही नहीं हुए। एक होता है जन की बुनियाद पर कि हो सकता है ये मानो, और अगर यकीन से बोल दे कि यही माना है तो यकीन से कैसे बोलेगा जब कुरान हदीस में उसके माना बयान ही नहीं हुए। तो जो ये दावा करे कि यही माना मुराद है अलिफ़ मीम से, यही माना हामीम का है, यही माना नून का है, यही माना तौहा का है, तो वो गोया की बहुत बड़ी गलती कर रहा है। क्योंकि कुरान और हदीस के अंदर तो इनके मानी बयान नहीं हुए, तो आदमी यकीन से कैसे बोल सकता है कि यही माना है। अंदाजा लगा रहे हैं तो समझ में आता है कि अंदाजा लगा रहा है, लेकिन यकीन से कोई ये नहीं बोल सकता कि यही माना है। और फिर इमाम शौकानी ने आखिर में जो अपनी राजे बात कही, और वो हमारी तरफ से भी राजे है, कि वल्लज़ी अराहु लिनफ्सी वलिकुल्ली मन अहब्ब सलामा वक्तदा बिसलफिल उम्मा अल्ला यतकल्लम बिशैइ मिन ज़ालिक। और मेरा जो ख्याल, इमाम शौकानी बहुत बड़े आलिम है, उनकी तफसीर है फतुल कदीर, बहुत अच्छी तफसीर है, अरबी तफसीर है लेकिन आसान तफसीर है, अगर थोड़ी बहुत अरबी आती हो तो आप इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। कह रहे हैं कि मेरा अपना जो ख्याल है, और हर उस आदमी के लिए जो सलामती को पसंद करता हो, यानी जो महफूज रहना चाहता है, वक्तदा भी सलफिल उम्मा, और उम्मत के जो सलफ थे, जो बुजुर्ग थे, उनके रास्ते पे चलना चाहता है अगर कोई,
अल्लाह या तकल्लमा बिशई मिन ज़ालिक, तो उसके लिए मैं यही कहूंगा कि वो इनमें से कोई बात ना करे, इन हुरूफ के कोई मानी बयान ना करें। माल एतराफ, इस एतराफ के साथ, बि अन्ना फी इंज़ालिहा हिकमतुन लिल्लाहि अज़्ज़ा वजल, ये एतराफ करे कि ये ऐसी बिला वजह तो नहीं है, कुरान का एक अर्थ भी बिला वजह नहीं है, तो कोई ये नहीं समझे कि बिला वजह अल्लाह ताला ने नाज़िल कर दिया है। वजह है उन हुरूफ की लाने की, लेकिन क्या है वजह, क्या उसकी हिकमत है, क्यों अलिफ लाम मीम ही लाया गया, यहाँ पे हामीम क्यों नहीं ले आया गया, यहाँ पे नून क्यों नहीं ले आया गया, यहाँ पे अलिफ लाम रा क्यों नहीं कह दिया गया, कुछ वजह है, क्योंकि अल्लाह हकीम है, उसका कोई अमल जो है वो हिकमत से खाली नहीं होता है। तो वजह है, पर वजह क्या है हमको नहीं पता। हम मानते हैं कि वजह है, हम मानते हैं कि हिकमत है, उनके कुरान के हुरूफ होने पर ईमान लाना वाजिब है। कोई आदमी अगर अलिफ लाम मीम के बारे में ये कहे कि ये कुरान का हर्फ नहीं, तो वो काफिर हो जाएगा, क्योंकि वो कुरान का हिस्सा है, मुतबातिर यानी नसल दर नसल जो कुरान हमारे पास मुंतकिल होकर के, नकल होकर के पहुंचा है, उसका हिस्सा वो हुरूफ थे। तो गरचे उनके मानी हमको नहीं पता है, लेकिन ये मानना वाजिब है कि वो कुरान का हिस्सा है, और ये मानना भी वाजिब है कि अल्लाह ताला ने वो हुरूफ किसी ना किसी हिकमत की वजह से रखे हैं, और उनके इंतखाब में भी हिकमत है कि वही हुरूफ क्यों रखे गए, उनके अलावा कोई हुरूफ क्यों नहीं रखे गए, उसमें भी अल्लाह की हिकमत है। उतने ही हुरूफ क्यों रखे गए, जहाँ पर तीन है वहां तीन ही क्यों रखे गए, चार क्यों नहीं रखे गए, जहां पर पांच है वहां दो क्यों नहीं रखे गए, वो भी अल्लाह ताला की हिकमत है, उनमें अल्लाह की कोई ना कोई हिकमत है। ला तबलुगहा उकूलुना, जिस तक कि हमारी अकल नहीं पहुंच सकती, वला तहतदी इलैहि अफहामुना, और हमारा फहम वहां तक के नहीं पहुंच सकता। तो लिहाजा अगर आप सलामती चाहते हैं तो आप बस अपनी हद क्रॉस ना करें। आपकी हद ये है कि आप मान लें कि ये कुरान है, ये अल्लाह का कलाम है, ये हुरूफ है, और इन हुरूफ के मानी हमको नहीं पता है, और हम इनमें गौर व फिक्र भी नहीं कर रहे, क्योंकि गौर व फिक्र करके इनके मानी तक पहुंचने के लिए भी हमको कोई ना कोई वसाइल और असबाब चाहिए, और वो हमारे पास नहीं है। तो बस सलामती वाली बात यह है कि इनके मानी के पीछे मत पड़ो। हाँ, यानी मुफस्सरीन में गए कुछ लोग, उनको अपना काम करने दो, तुम सलामत रहना चाहते हो तो तुमको अल्लाह ताला ने, यानी अल्लाह ताला ने बंदे की हिदायत कुरान के जिस हिस्से पर समझने पर तवक्कुफ रखी कि ये समझोगे तो हिदायत मिलेगी, प्रूफ मुकत्तात उसमें से नहीं है, उनके अंदर मानी नहीं है उनके। आप पूरा कुरान मजीद हिदायत के लिए काफी है, अगर आपको हुरूफ मुकत्तात के मानी नहीं पता, इसका ये मतलब नहीं कि आपकी हिदायत में कोई कमी रह गई। अगर आपको हुरूफ मुकत्तात के मानी नहीं पता, तो इसका ये मतलब नहीं कि आपकी हिदायत में कमी रह गई, हुरूफ मानी के, हुरूफ मुकत्तात के मानी को समझे बगैर भी आपकी हिदायत कामिल हो सकती है। अगर हुरूफ मुकत्तात के मानी को समझने पर हिदायत का इन्हिसार होता, अगर हिदायत का डिपेंडेंस इस बात पर होता कि आपको हुरूफ मुकत्तात के मानी भी मालूम होने चाहिए, तो यकीनन सहाबे किराम अल्लाह के नबी से हुरूफ मुकत्तात के मानी पूछते। तो हमको उनके मानी नहीं पता, लेकिन हम अल्लाह ताला की हिकमत पर यकीन रखते हैं, और हम ये समझते हैं कि ये हुरूफ, इनका इंतखाब अगर अल्लाह ने अपने कलाम में किया है तो इसकी कोई ना कोई हिकमत है, लेकिन वो क्या हिकमत है हमारा दिमाग वहां तक के नहीं पहुंच सकता। अब कोई ये बोल सकता है कि भाई ये कौन सा कलाम है जिनके मानी नहीं है, ये तो कुरान में नुक्स हो गया कि ऐसे भी हुरूफ हैं जिनके मानी नहीं है, तो ऐसी बात नहीं है। हुरूफ के मानी हिकमत क्या है वो अभी इंशाअल्लाह ताला आगे आएगा कि इन हुरूफ मुकत्तात के लाने के फवायद क्या है। अलबत्ता अगर इनके मानी नहीं पता है तो ये कोई नुक्स की बात नहीं है, क्योंकि मानी जो है वो कलेमात के होते हैं, वर्ड्स के मानी होते हैं, अल्फाबेट के कोई मानी नहीं होते, है ना। अब कोई बोले कि भाई एम का क्या माना है, एन का क्या माना है, एस का क्या माना है, ए का क्या माना है, हुरूफ जो होते हैं वर्ड्स, वो जो अल्फाबेट होते हैं उनके मानी नहीं होते। जब उन हुरूफ को मिला करके कोई कलेमा बना दिया जाता है, जिसको हम उर्दू में कहते हैं लफ्ज, जब कोई लफ्ज बना दिया जाता है तब मानी होते हैं। एक अलग अलग अगर कोई अल्फाबेट हो तो उनके कोई मानी नहीं होते। यानी बाज लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि कुरान मजीद में जो अल्लाह ताला की सिफात बयान हुई उनका भी कोई माना नहीं है। जैसे अल्लाह ताला के लिए यद का लफ्ज बयान हुआ, अल्लाह ताला के लिए जो है कुरान मजीद के अंदर इस्तवा के लफ्ज आए कि अल्लाह ताला मुस्तवी हुआ, अल्लाह ताला के लिए कुरान मजीद के अंदर बहुत सारी सिफतें आई हैं, वो रहमान है, रहीम है, अलीम है, हकीम है, कदीर है। तो एक तबका, एक गुमराह फिरका है जिसको मुफव्विजा कहा जाता है। मुफव्विजा का मतलब होता है ये कुरान मजीद में अल्लाह की जितनी आयात सिफात हैं उनके बारे में कहते हैं कि इनका मानी नहीं मालूम किसी को, इनके मानी मजहूल है, मजहूलुल माना है को कहते हैं, कि अल्लाह की सिफात से मुतालिक सारी आयतें उनका माना हमको नहीं पता है, बस वो हम आयतें पढ़ लें उनके मानी हमको नहीं पता। तो
वो दलील के तौर पे ये बात पेश करते हैं कि देखो हुरूफ मुकत्तात का भी तो माना हमको नहीं पता, तो हम उनका रद्द करते हुए कहते हैं कि जो अल्लाह ताला की सिफात से मुतालिक अल्फाज आए हैं कि हकीम है अल्लाह और कदीर है अल्लाह और फ़ालुल लिमा युरीद है अल्लाह और अल्लाह रब्बुल आलमीन रहमान है, रहीम है, मालिक है, खालिक है, राजिक है, ये सारे अल्फाज ये हुरूफ नहीं है, ये लफ्ज हैं, ऐसे लफ्ज हैं जिनके माना अरबों के यहाँ मारूफ थे, नोन थे। अगर किसी को कादिर कहा जाता था तो कादिर का माना उनको पता था, रहमान का माना पता था, रहीम का माना पता था, उनको यद का मतलब हाथ होता है पता था, उनको निजद का मतलब पैर होता है पता था, उनको ऐनुन का मतलब आंख होती है पता था। तो अल्फाज के मानी होते हैं और इन अल्फाज के मानी को आप उस पर कयास नहीं कर सकते कि वहां पे हुरूफ आए, तो हुरूफ के मानी नहीं होते, किसी से नहीं कहा जाएगा कि क ख ग घ इसका भी माना बताओ, क का मतलब क्या है, ख का मतलब क्या है, नहीं, अल्फाबेट के मानी नहीं होते बल्कि कलिमात के मानी होते हैं। तो ये अल्फाबेट है, अलिफ लाम मीम, ये हुरूफ जिनको कहा जाता है, हुरूफ तहज्जी कहा जाता है अरबी के अंदर, इनको हुरूफ तहज्जी कहा जाता है। तो इनके मानी और हुरूफ तहज्जी के मानी नहीं होते, हुरूफ तहज्जी का कोई माना नहीं होता। तो सही बात ये कि जो दो इख्तिलाफ है ना, मैंने बताया कि एक इख्तिलाफ तो ये कि माना है या नहीं है, तो कुछ लोगों ने कहा कि माना है और कुछ लोगों ने कहा माना नहीं है। जिन लोगों ने कहा माना है उन्होंने कहा माना मालूम किया जा सकता है, एक तबके ने कहा माना मालूम किया जा सकता है, एक ने कहा माना मालूम नहीं किया जा सकता। तो जिन्होंने कहा मालूम किया जा सकता है उन्होंने अपने तौर पे तावील की कि अली ये कुरान के नाम है या सूरतों के नाम है या अल्लाह ताला के नाम है या अल्लाह ताला की कस्में हैं, और एक तबके ने कहा माना माना है इनका लेकिन हमको मालूम नहीं है, और एक तबका मुफस्सिरीन का जो राजे कौल यही है कि इनके मानी ही नहीं है सिरे से, क्योंकि अल्फाबेट के मानी नहीं होते, मानी अल्फाज के शेख इब्ने उसैमीन रहमहुल्लाह ने अपनी तफसीर में इसी कौल को तरजीह दी है कि इनके सिरा सिरे से इन हुरूफ के कोई माना नहीं है, ये मा क्योंकि मानी हुरूफ के नहीं होते हैं, मानी कलिमात के होते हैं और ये हुरूफ है, और यही सही कौल है कि मानी जो है वो हुरूफ के नहीं होते, तो इनका कोई माना है ही नहीं सिरे से और यही सही बात है। लेकिन मैंने बताया कि इसमें मुफस्सिरीन का आपस में इख्तिलाफ रहा है, तो अगर किसी हर्फ का माना ना हो तो कोई हज की बात नहीं है। अब उन हर्फ को कुछ हिकमतों के तहत लाया गया है, क्या हिकमत है उसकी, कुरान मजीद में ये हुरूफ क्यों आए हैं, हुरूफ मुकत्तात क्यों आए हैं, तो उसके बारे में इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह का मौकिफ है और सबसे मशहूर मौकिफ है और बहुत जबरदस्त मौकिफ है, वो ये है कि ये हुरूफ चैलेंज के लिए आए, इनके जरिए से मुशरिकीन ने मक्का को चैलेंज किया गया। समझ में आ रहा है ना, सर के ऊपर से तो नहीं जा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। तो इन हुरूफ को लाने के फवायद क्या है, अगर इनके माना नहीं है तो फिर इनको कुरान मजीद में रहने से फायदा क्या, क्यों फवायद, क्या फवायद इनकी, क्या हिकमत है इन हुरूफ को लाने की। तो एक हिकमत अल्लामा इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह बयान करते हैं और कई उलमा ने उस हिकमत को तरजीह दी है और वो बहुत बेहतरीन हिकमत समझ में आती है। इमाम तैमिया रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये जो हुरूफ लाए जाते हैं, अच्छा इन हुरूफ की खास बात आप ये देखेंगे कि कुरान मजीद में अक्सर सूरतों में आप देखेंगे जहां पे हुरूफ मुकत्तात आए हैं वहां पर कुरान में हुरूफ मुकत्तात के बाद कुरान मजीद का जिक्र है, जहां जहां हुरूफ मुकत्तात आए हैं वहां कुरान मजीद का जिक्र आप देखेंगे कि है। मसलन यही देखिए, आपने पढ़ा अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबुल अरबी फी कुरान का जिक्र आ गया है ना, हामीम तंजीलुल किताबी मिनल्लाह, सूरह हवामीम जितनी भी है सब में हामीम के बाद तंजीलुल किताब कुरान का जिक्र आ जाता है। तो जितने भी आप देखेंगे हुरूफ मुकत्तात, अक्सर हुरूफ मुकत्तात के बाद आप देखते हैं कि कुरान का जिक्र है। मेरे ख्याल से ऐसा मैंने किसी जमाने में पढ़ा था कि चार सूरतें हैं जिनमें कुरान का जिक्र हुरूफ मुकत्तात के बाद नहीं आया है, वरना आमतौर पर देखिए यासीन वल कुरानिल हकीम, काफ वल कुरानिल मजीद, साद वल कुरानी जिक्र, इस तरह के अल्फाज है ना गालिबन। तो अक्सर हुरूफ मुकत्ता के बाद आपको कुरान का जिक्र मिलेगा, चार सूरतों में नहीं है, सूरत रूम में नहीं है, अली गालिबन अलिफ लाम मीम गुलिबत रूम, वहां पे सीधे सूरे रूम के हारने का जिक्र हो गया है, और सूरे नून में नहीं है, नून वल कलमी वमा यस्तुरून, हालांकि बाज़ लोगों ने कहा वल कलमी वमा यस्तुरून से कुरान मुराद है, लेकिन साफ साफ कुरान का जिक्र सूरत नून में नहीं है। और भी दो सूरतें ऐसी तकरीबन सूरह मरियम है, काफा या आइन सात जिक्र रहमती रबी का अब्दहु ज़करिया, तीन सूरतों में एक सूरत कोई और है, मुझे याद नहीं आ रहा है सूरह यूनुस हो या कौन सी सूरत है, तो एक सूरत कोई और है, वो आप लोग मालूम करके बताएं। ये चार कुरान की सूरतें ऐसी हैं
तीन में हुरूफ़े मुकत्तार के बाद कुरान मजीद का जिक्र नहीं आया है, तीन मैंने बता दी। सूरा मरियम में नहीं आया है, सूरा मरियम में नहीं आया है, और सूरा नून में नहीं आया है, सूरह कलम में नून वल कलम मस्तूरुन, और सूरह रूम में नहीं आया है। इसके अलावा एक सूरत और है जिसमें कुरान का जिक्र हुरूफ़े मुकत्तात के बाद नहीं आया है, वो आप लोगों का होमवर्क है, मालूम करके व्हाट्सअप करेंगे आप लोग ग्रुप में एडमिन के पास। तो आम तौर पे क्योंकि हुरूफ़े मुकत्तात के बाद कुरान का जिक्र आया है, इसलिए उलमा ने कहा है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद के इन हुरूफ़े मुकत्तात के जरिए से मुशरिकीन मक्का को चैलेंज कर रहा है, हद्दी जिसको कहते हैं अरबी के अंदर। क्या चैलेंज है हुरूफ़े मुकत्तात में, क्या चैलेंज है? मुशरिकीन मक्का का ये दावा था कि ये कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, बल्कि ये जो है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौज़ुबिल्लाह अपनी तरफ से गढ़ करके बना करके और अल्लाह की तरफ मंसूब करके पेश कर दिया है, कि ये अपनी तरफ से गढ़ा है और ये बोलते हैं कि ये अल्लाह ताला का कलाम है। तो ये उनका दावा था। कुरान मजीद बार बार उस दावे की नफी करता है, उसका इनकार करता है कि नहीं, ये अल्लाह का कलाम है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नहीं है, किसी इंसान के बस में ही नहीं कि ऐसा कलाम पेश कर सके। तो उसके तहत कुरान का जिक्र आता है और कुरान से पहले हुरूफ़े मुकत्तात आते हैं, अलिफ लाम मीम। तो गोया कि अल्लाह ताला चैलेंज करता है कि तुम कहते हो कि कुरान मजीद ये इंसान का कलाम है और इंसान ऐसा कलाम पेश कर सकता है, बना सकता है, तो फिर देरी किस बात की है? क्या इस कुरान मजीद में ऐसे हरूफ, ऐसे अल्फाबेट हैं जो तुमको नहीं पता है? सारे हरूफ तुमको भी पता है, जिन जो इस कुरान मजीद के अंदर जो हरूफ इस्तेमाल हुए वो तुम भी अपनी जबानों में इस्तेमाल करते हो, तो फिर देर क्यों कर रहे हो? अगर तुमको लगता है कि कुरान जैसा कलाम इंसान भी बना सकता है तो बनाओ, देर किस बात की? क्या तुम्हारे पास हुरूफ नहीं है? लो, ये अलिफ है, ये लाम है, ये मीम है, ये हा है, ये मीम है, ये काफ है, ये स्वाद है, हाँ सारे हुरूफ तुम्हारे पास भी तो मौजूद है, तुम्हारे सामने मौजूद है। लो और कुरान जैसा कोई कलाम बना करके दिखाओ। पहले कहा कलाम बना करके दिखाओ, कुरान जैसा कलाम नहीं बना सके तो कहा गया कुरान जैसी दस सूरतें बना करके दिखाओ, और दस सूरतें नहीं बना सके तो आखिर में कहा गया सूरह बकरा के अंदर कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिन मिन मिस्ली, कि अगर तुमको उस कलाम के बारे में कोई शक है कि अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ या नहीं नाजिल हुआ है तो एक सूरत कुरान जैसी ला करके दिखाओ, कुरान से मिलती जुलती, मिम मिस्ली का। तो वो चैलेंज करने के लिए अल्लाह ताला हुरूफ दे रहे हैं कि तुम भाई क्यों रुके हुए हो, कौन सी चीज तुम्हारे आड़े आ गई कि तुम कुरान का चैलेंज कबूल नहीं कर रहे हो? क्या कुरान में कोई ऐसे यूनिक हुरूफ से तो कुरान नहीं बना हुआ है, या कुरान में ऐसे कोई यूनिक हुरूफ तो बना हुआ थोड़ा सा एक मुनासिब ताबीर नहीं है, कुरान मजीद में ऐसे यूनिक हुरूफ इस्तेमाल नहीं हुए हैं जो तुमको नहीं पता है? ये सारे हुरूफ तुम भी अपनी जबानों में इस्तेमाल करते हो, कोई अलग से हुरूफ तो ला करके कुरान में इस्तेमाल नहीं किए गए, ये सारे हुरूफ हैं, ये हुरूफ तुम्हारे सामने मौजूद हैं, तो बना के दिखाओ कुरान जैसा कलाम, कुरान जैसी कोई सूरत, कुरान जैसी कोई आयत, कुरान जैसी कोई बात ला करके दिखाओ। तो ये चैलेंज किया जाता है मुशरिकों को इन हुरूफ के जरिए से। तो ये एक बात कही है, और ये तकरीबन जो है बहुत सारे हमारे जमाने के तकरीबन सारी मुफस्सरीन इस पर इत्तेफाक करते हैं कि ये हुरूफ चैलेंज के लिए लाए जाते हैं। दूसरा फायदा इन हुरूफ को लाने का क्या होता है? तंबीह करना, सामे को अपनी तरफ मुतवज्जे करना, सामे यानी सुनने वाला, तो सुनने वाले को अपनी तरफ मुतवज्जे करना। कैसे तंबीह होती है? तंबीह मतलब खबरदार करना। अब क्या होता है, आप कोई अहम बात बोलने जा रहे हैं, पर अगर आप डायरेक्ट अहम बात बोल देंगे तो हो सकता है आदमी किसी काम में मशगूल है और आपने डायरेक्ट बोल दिया, उसने सुना नहीं। तो आप जब कोई अहम बात बोलते हैं तो आप बात बोलने से पहले कोई एक लफ्ज ऐसा बोलते हैं ताकि वो सुनने वाला आपकी तरफ पहले मुतवज्जा हो जाए, आपको देखे, फिर आप बात करना शुरू कर। जैसे कोई आदमी काम कर रहा है तो आप पहले बोलेंगे सुनो, जब वो आपको देखेगा सुनो बोलेंगे तो फिर उसके बाद आप आगाज करेंगे काम का। अगर पहले ही आपने बोल दिया, खासतौर पर जब अहम बात बोलनी होती, अगर पहले ही आपने वो बोलना शुरू कर दिया और वो किसी और काम में मशगूल था तो वो इब्तदाई हिस्सा आपके कलाम का जो आगाज वाला हिस्सा है वो नहीं सुन पाएगा। तो ये हुरूफ तंबीह के लिए लाए जाते हैं। मतलब बहुत बड़ी बात की जा रही थी, जालिकल किताब उलारीबा फी हुदल लिल मुत्तकीन, अब वो सामे तो अपने काम में मुतवज्जा है और आप बोल रहे जालिकल किताब उलारीबा फी हुदल लिल मुत्तकीन, तो वो नहीं सुन पाया आगाज का क्योंकि वो तो दूसरा काम कर रहा था। तो तंबीह के तौर पर पहले क्या कहा गया, अलिफ लाम मीम, अब वो जो सामे था वो फौरन मुतवज्जे हो गया कि कोई बात होने जा रही है अहम, हाँ कोई अहम बात होने जा रही है, तो मैं कोई फला आदमी मुखातब होने जा रहा है तो वो पहले मुखातब हो गया, फिर उसके बाद वो जो मुद्दे की बात थी वो शुरू की गई।
किताबुल वफी उदल मुत्तकीम। तो वो मुद्दे की बात वहां से शुरू की, अगर वो डायरेक्ट शुरू कर देते तो वो मुतवज्जे नहीं होता आपकी तरफ। तो ये भी उलमा ने एक बात कही है कि तंबीह के लिए लाया गया है ताकि सामे पहले आपकी तरफ मुतवज्जे हो जाए, सुनने वाला आपको देखने लगे, आपकी बात सुनने लगे, उसके बाद फिर अपने अल्लाह ताला अपने कलाम का आगाज कर दे। ऐसे ही होता था ना, अल्लाह के नबी की कोई सुन नहीं रहा है, लोग अब बाजारों में मशगूल हैं, कोई शराब पी रहा है, कोई अपनी जो है वो खरीदो फरोख्त में लगा हुआ है, तो अल्लाह के नबी जा जाके उनको कुरान सुना रहे हैं। तो उसके लिए ये हरूफ लाए गए हैं ताकि वो सामे को मुतनब्बा किया जाए, पहले उसको खबरदार किया जाए, पहले उसको अपनी तरफ मुतवज्जा किया जाए, और जब मुतवज्जा हो जाए उसके बाद फिर उसको जो है कलाम सुनाया जाए। तो एक बात ये भी है। तीसरी एक हिकमत उल्मा ने बयान की, तस्लीम व इनकियाद। तस्लीम व इनकियाद का मतलब ये होता है कि हम कुरान मजीद का आगाज कर रहे हैं और कुरान के आगाज ही में हमने हथियार डाल दिए कि हम जाहिल हैं, हमको कुछ नहीं पता। हाँ, यानी जब हम शुरुआत करते हैं सूरह फातिहा के बाद कुरान की, तो हम कहते हैं अलिफ लाम मीम, और उसकी तफसीर में हम क्या कहते हैं, अल्लाहु अअलमु बिमुरादिही, इनकी मुराद अल्लाह ही बेहतर जानता है, या हमको नहीं पता कि इनके क्या माना है। तो ये बंदगी जो है ना, उसका एक सलीका ये होता है कि अल्लाह के सामने अपनी जहालत का एतराफ़ कर लो कि हम जाहिल हैं, हमने एतराफ़ कर लिया, अब हम अल्लाह ताला तुझसे इल्म तलब करते हैं। तो कहीं ऐसा जिंदगी में बहुत सारे मराहिल में ईमान वाले को पेश आता है कि उसको कोई अल्लाह के हुक्म की हिकमत नहीं पता है, लेकिन वो ये कह रहा है कि मुझे इसकी हिकमत तो नहीं पता, पर अल्लाह ने हुक्म दिया है तो इसमें कोई ना कोई हिकमत होगी। हुरैफ़े मुक़त्तात में भी ये कह रहा है ना कि इसकी इसके माना तो मुझको नहीं पता, लेकिन अल्लाह ताला ने कोई ना कोई हिकमत के तहत ही यहाँ पे इस्लाम में रखा है। तो अमल में भी हमको तस्लीम और इनकियाद, शुरू से ही हमको तस्लीम का मतलब होता है एक्सेप्ट कर लेना, इनकियाद का मतलब होता है झुक जाना। तो तस्लीम का मतलब होता है अपने आप को किसी के हवाले कर देना, नहीं इस्लाम कहते हैं ना खुद सुपुर्दगी को, सरेंडर कर देना। तो तस्लीम और इनकियाद का मतलब होता है सरेंडर कर देना, कि बंदा कुरान की शुरू में ही अपने आप को सरेंडर कर दे रहा है कि हमको नहीं पता अल्लाह ताला, हम बहुत जाहिल हैं, लेकिन अल्लाह ताला तूने कहा है तो तू बहुत हकीम है, तो तेरा कलाम हिकमत से खाली नहीं हो सकता, तेरा कोई अमल हिकमत से खाली नहीं हो सकता, तो इसकी कोई ना कोई हिकमत है जो हमारे इल्म में नहीं, हमारी अक्ल उस हिकमत तक के नहीं पहुंच पा रही है। तो अपनी अक्ल के हथियार डाल करके सरेंडर हो जाना। अब आप जब कुरान मजीद पढ़ेंगे तो बहुत सारे हुक्म आएंगे जिनकी हिकमत आपको पता होगी, शायद कोई हुक्म ऐसा भी आ जाए जिसकी हिकमत तक आपका दिमाग नहीं पहुंच पा रहा। तो अगर दिमाग ना भी पहुंचे तो भी आपको क्या करना है, अल्लाह ताला मुझको नहीं समझ में आया इसकी क्या हिकमत है, मेरी अक्ल किसी हुक्म की हिकमत तक नहीं पहुंच पाई, लेकिन तेरा हुक्म है तो इसमें कोई शुभा नहीं कि इसके अंदर कोई ना कोई हिकमत है, इसमें ही खैर है, बच्चे मेरी अक्ल उस तक के नहीं पहुंच पाई। तो बंदे के अंदर वो सरेंडर करने का, अल्लाह के हुक्म के सामने सरेंडर करने का जज्बा पैदा करने के लिए अल्लाह ने शुरू में ही हुरूफ मुक़त्ता कर दी। ये बहुत खूबसूरत नुकता फाज़ुलमा ने बयान किया है। समझ में आया आपको मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ, कि वो जो है बंदे को शुरू से ही इस बात पर आमादा किया जा रहा है कि वो ये जहन बना ले अपना कि बात समझ में आए या ना आए, बहरहाल मुझको अल्लाह ताला की हर फैसले को तस्लीम करना है। अच्छा, मैं कोशिश कर अच्छा सूरतुल अनकबूत में नहीं है क्या? किससे शुरुआत होती है सूरतुल अनकबूत की? देखिए चेक करके बताइए क्या, कौन सूरतुल अनकबूत में कौन सा हुरूफ़े मुक़त्तात है? इनकियाद का मतलब होता है सरेंडर करना अपने आप को, तस्लीम कर लेना अपनी जहालत को, तस्लीम करके अल्लाह के सामने झुक जाना। जज़ाकुमुल्लाह खैर। यानी चौथी सूरत जो है वो सूरतुल अनकबूत, सूरतुल अनकबूत, सूरतुर रूम, सूरा नून और सूरा मरियम। जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो इन तस्लीम और इनकियाद, तस्लीम और इनकियाद का मतलब होता है सरेंडर करना अपने आप को, झुका देना किसी के सामने। तो बंदा सूरत की शुरुआत में ही अपने जाहिल होने का एतराफ करके, अपने लाइम होने का एतराफ करके अल्लाह ताला के सामने, अल्लाह के इल्म के सामने खुद को झुका देता है। तो ये तीन फवायद सूरत शुरू में हुरूफ़े मुक़त्तात लाने के हैं। पहला चैलेंज करना मकसूद होता है, दूसरा तंबीह करना यानी सुनने वाले को अपनी तरफ मुतवज्जे करना, और तीसरा जो है वो अपनी कम इल्मी का, अपने ना जानने का, अपने इग्नोरेंस का एतराफ़ कि मैं नहीं जानता हूँ।
तो जो नहीं जानने वाला होता है वो जानने वाले के सामने झुक जाता है कि मैं झुक गया हूँ, अब मुझको आप बताइए, मुझे नहीं पता है। तो गोया कि बंदा जो है वो अलिफ लाम मीम के साथ ही झुक गया है कि अल्लाह ताला मैं कुछ नहीं जानता हूँ और तू जानने वाला है, तू अलीम हकीम है, तो तू मुझको हिदायत का रास्ता बता। आठवां फायदा हुरूफ मुकत्तात के हवाले से ये है कि हुरूफ मुकत्तात जो है वो जब हम ये बात भी हमारे लिए बतौर दलील हुरूफ मुकत्तात के अंदर है कि कुरान मजीद को बगैर समझे भी पढ़ेंगे तो कुरान की तिलावत का सवाब मिलेगा। यानी एक तबका ऐसा है जो ये कहता है कि कुरान मजीद की तिलावत का सवाब उसी वक्त है जब आप उसको तर्जुमे के साथ पढ़ें, ये बात गलत है। बल्कि आप बगैर तर्जुमे की भी पढ़ें और आपको मानी ना पता हो तो कुरान की बरकत यह है कि आपको उस पे भी सवाब मिलेगा। ठीक है, हम ये कहते हैं कि कुरान मजीद तर्जुमे से पढ़ना चाहिए, लेकिन कभी आप तर्जुमे से भी पढ़ें, कभी बगैर तर्जुमे की भी पढ़ें। और ऐसा नहीं कि अगर आपको तर्जुमा नहीं समझ में आ रहा है, मानी नहीं समझ में आ रहे हैं तो आपको कुरान का सवाब नहीं मिलेगा, बल्कि कुरान का सवाब आपको पढ़ने का उस वक्त भी मिलेगा जब आपको मानी नहीं समझ में आ रहे। हाँ, मानी समझ में आ रहे तो सवाब और ज्यादा जो है वो बढ़ जाएगा। लेकिन आप देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुरान मजीद को पढ़ने का सवाब बताया है कि हर हर्फ पर 10 नेकियां मिलती हैं, वहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल के तौर पे अलिफ लाम मीम ही को जिक्र किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुरान मजीद पढ़ने पर हर हर्फ पे 10 नेकियां दी जाती हैं। और मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर मिसाल अलिफ लाम मीम ही को पेश किया है, और उसको बाकायदा उलमा ने इसके लिए इससे ये दलील पकड़ी है, इससे ये दलील ली है कि कुरान मजीद अगर मानी को समझे बगैर ही पढ़ा जाए तो आपको सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। बगैर मानी को समझे हुए भी पढ़ेंगे तो आपको सवाब मिलेगा। तो इसमें हमारे लिए ये भी दलील है। एक हमारे यहाँ पे हुरूफ मुकत्तात के हवाले से एक बिदअत भी राइज है, उस पर भी तंबीह इस वक्त कर देना मुनासिब है कि बहुत सारे लोग हुरूफ मुकत्तात जो है वो उसको अलग अलग लिख करके, ऐसे खाने बना करके अलग अलग हुरूफ मुकत्तात लिखते हैं और उसके बाद उनको घर पे लटका देते हैं बरकत के लिए। बहुत सारे लोग जेब में रखते हैं उसको। ये इस तरह से हुरूफ मुकत्तात लटका करके या उनको याद करके ये सोचना कि इनसे बरकत हासिल होती है खसूसी तौर पे, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, सहाबा से साबित नहीं है। कुरान मजीद बिला शुबा ही बरकत की किताब है, लेकिन बरकत उसको लटकाने में नहीं है, उसको पढ़ने में है। हमारे यहाँ यानी आप कुरान मजीद में जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहद को शिफा बताया है, तो क्या शहद की बोतल आप गले में लटका लेंगे तो शिफा मिलेगी? भाई शहद पीने वाली चीज है तो उसके उसके पीने में शिफा है, तो कुरान पढ़ी जाने वाली चीज है तो कुरान के पढ़ने में बरकत है, ना ये कि उसको घरों में दीवारों पर लटका लेने में बरकत है। तो बिलाशुबा कुरान मजीद बरकत की किताब है, लेकिन बरकत लटकाने में नहीं है। बरकत जो है वो कुरान को पढ़ने में है, कुरान को याद करने में है, कुरान पर अमल करने में है, कुरान पे दावत देने में है, उनमें बरकत है। वो किताब पढ़ने की, अमल करने की, दावत देने वाली किताब है, गौर व फिक्र और तदब्बुर वाली किताब है, लटकाने वाली किताब नहीं है। हमने कुरान के साथ ये बहुत बड़ा जुल्म किया कि उसको लटकाने और वो जो है समाल नक्श व निगार बना करके उससे घर सजाने वाली किताब उसको बना दिया है। कुरान मजीद घर सजाने के लिए नहीं है, कुरान मजीद जिंदगी सजाने के लिए हमने उसको डेकोरेशन वाली किताब बना दिया है कि खूब डेकोरेट करके उसको लटका दिया जाए। तो ये जो बहुत सारे घरों में, दुकानों में देखने में आता है कि हुरूफ मुकत्तात अलग अलग लिख करके और उसको लटका दिया जाता है खैर व बरकत के लिए, तो इस तरह से खैर व बरकत हासिल करना अल्लाह के नबी से नहीं साबित है। अल्लाह बरकत देने वाला है और वही तरीका बरकत का मुनासिब है जो अल्लाह के नबी ने, अल्लाह ताला ने हमको बता दिया है। तो घर में बरकत चाहिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों पर अमल करें, कुरान मजीद पढ़ें तो घर में बरकत होगी और सूरह बकरा खास तौर पर पढ़ें तो घर में बरकत होगी, ना ये कि आप हुरूफ मुकत्तात लटका देंगे तो घर में बरकत होगी। तो ये भी है। फिर अलिफ लाम मीम के बारे में मुफस्सिरीन के बहुत सारे अकवाल भी हैं, वो मैंने आपको इब्तिदा में ही बता दिए कि कुछ लोग कहते हैं इनका माना है, कुछ कहते हैं माना नहीं है। तो जो कहते हैं माना है उनमें भी दो तरह के लोग हैं, कुछ कहते हैं माना है और हम उसको तदब्बुर से, गौर व फिक्र से मालूम कर सकते हैं, कुछ कहते हैं मालूम नहीं कर सकते। तो जो कहते हैं मालूम कर सकते हैं उन्होंने अलग अलग माना बयान करने की कोशिश की है कि ये कुरान मजीद का नाम है, हुरूफ मुकत्तार या सूरतों के नाम है, या अल्लाह ताला के नाम है, या इनको मिला के अल्लाह ताला का कोई इसमें आजम बनता है। और कुछ लोगों ने फिर अलिफ का एक अलग माना, लाम का अलग अलग माना, मीम का अलग माना भी बयान किया। उन डिटेल में हम नहीं जा रहे, हम सिर्फ एक खुलासे वाली बात आपको ये बता दे रहे हैं कि हुरूफ मुकत्तार जो है वो उनके माना सही बात यह है कि कोई भी माना उनके नहीं है।
क्योंकि माना हुरूफ के नहीं होते हैं, माना कलिमात के होते हैं। तो ये हुरूफ मुकत्तात की हमारी बहस हो गई। कुरान मजीद में जो हुरूफ मुकत्तात आए हैं, एक बात और आप लोगों के सामने रखनी थी कि कुरान मजीद में जो हुरूफ मुकत्तात आए हैं वो कुल 14 हुरूफ मुकत्तात हैं, वो मैं यहाँ पर जिक्र नहीं कर सका। तो कुरान मजीद में कुल 14 हुरूफ मुकत्तात आए हैं, यानी आधा निसफ आए हैं 14। और इन हुरूफ मुकत्तात में जो है इनको जमा करके भी कौन कौन से हुरूफ मुकत्तात, इंशाल्लाह ताला अगले दर्स में मैं आप लोगों को बताऊंगा। वो एक कुछ लोगों ने एक जुमला बनाया कि उस जुमले के अंदर सारे हुरूफ मुकत्तात आ गए। फिलहाल यहीं पर हम लोग एक आयत की तफसीर आज हो गई। ये मैंने हुरूफ मुकत्तात में भी इसलिए डिटेल से ले लिया क्योंकि आगे ये हुरूफ मुकत्तात मुख्तलिफ सूरतों में आते रहेंगे, तो शुरू में ही हमको उसके मानी पता चल जाए। यहीं पर हम लोग आज का दर्स खत्म करते हैं। चलिए टाइम खत्म हो गया। अल्लाह ताला आप सबको बरकतों से नवाजे, सारे लोगों को दुआओं में याद रखें, जिम्मेदारों को, मुझको, सारे हमारे उलमा को, उम्मत को, कौम को। ठीक है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।